फर्स्ट ऑफ ऑल बिफोर स्टार्टिंग लेक्चर आई वुड लाइक टू रेखा आचार्य मैम, सत्यम समर्थ आचार्य एंड ऑल्सो दिस संजय सुहानी सर हु इज द गेस्ट ऑफ दिस सेशन टू प्रेसाइड द सेशन. सो आई एक्सटेंड माई सिंसियर थैंक्स टू ऑल ऑफ यू फॉर इन्वाइटिंग मी एंड गिविंग दिस अपॉर्चुनिटी टू शेयर माई वट एवर आई हैव द नॉलेज टू द ग्रेजुएट स्टूडेंट्स ऑफ Devi Ahilya University. You have already given my introduction, so there is no need to go for the introduction again. Only I have to say that I generally work in the mountain area and especially using the remote sensing and GIS. So my today's lecture will be of two lectures. One is for 45 minutes to 50 minutes remote sensing and its application, and then the second lecture will be on the introduction of the GIS, the definition, development and the application of the GIS. So both the topic I will try to cover in this whole 2 hour session as has been given to me. In between I will try my best to complete it and fix some 10 minutes time to so that we can extend some 10 minutes time to Sanjay Sohani sir also to share his thoughts to the students. So, with the permission of Professor Rekha Acharya, ma'am, I would like to start my lecture. Yes, sir. I would be very happy. In between, as you are going to take two lectures, so in between, if you feel like you can have 10 minutes of break, and by that time, our students can listen to the yes, Professor Suhani sir also. Or if you want to take break, all the students along with us, please feel free to organize your lecture according to you, right? Yes, sir. Thank you so much. Since I am having another my class, so I am taking your leave, and thank you once again on behalf of the School of Social Sciences. So thank you very much, ma'am. I will try to make it possible, please feel free to have an interactive session, not a very strict a session of lecture and only lecture delivering the lecture, and so you can interact with me, all the students. I have I'm giving the flexibility that any time you can ask me the question if you feel so. So now I'm going to share my PowerPoint. Yes, students, you all should be very discussion in mode, right? Yes. Please yes. discuss if you feel any difficulty. यस मैम सब सब प्लीज आपका लेक्चर बायलिंगुअल रहेगा तो और भी ठीक है विद्यार्थियों के लिए यस सर यस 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 आई एम आल्सो फ्रॉम अ हिंदी बेल्ट एंड अर्लियर आई यूज्ड टू स्टडी व्हेन आई वाज इन ग्रेजुएशन आई डिड माय ग्रेजुएशन इन द हिंदी मीडियम सो बट सम टर्मिनोलॉजी आई फॉरगेट बायलिंगुअल बायलिंगुअल ट्राई माय बेस्ट थैंक यू सर ट्राई माय बेस्ट आर यू गेटिंग माय पीपीटी Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, shall I start now? So today, this the first lecture is on application of remote sensing and GIS in geography, and basically here we will cover the topic like fundamentals of remote sensing, satellites and sensors which are very important for understanding how the remote sensing works. टाइप्स ऑफ रिमोट सेंसिंग किस तरह कितने प्रकार के रिमोट सेंसिंग होते हैं उसका रिजोल्यूशन क्या होता है लाइक उसके एंड देन एडवांटेज एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ रिमोट सेंसिंग व्हाट आर द एडवांटेज वी हैव विद दिस रिमोट सेंसिंग और क्या हमारे पास उसकी कुछ त्रुटियां हैं जिसको हम ओवरकम करने का प्रयास करते हैं विद द डेवलपमेंट ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी एंड ऑल एंड साइड बाई साइड टेक्नोलॉजी दोज आर असिस्टिंग टू डेवलप दिस रिमोट सेंसिंग And then we have the data, satellite data processing labels. There are different levels of data sets. And then observations to application. I will try to focus on fundamental of remote sensing first, little bit on satellite and sensor. We will discuss more on observation and applications, how we can apply this this knowledge for a spatial decision support system or jo asthanik jo samasyaen hain उसको दूर करने के लिए जो हम डिसीजन लेते हैं उसको हम किस तरह से बेटर वे में हम आगे बढ़ सकते हैं इस टेक्नोलॉजी के साथ जैसा कि आप सभी जानते हैं रिमोट सेंसिंग क्या है रिमोट सेंसिंग दो वर्ड से बना है एक रिमोट और दूसरा सेंसिंग
रिमोट का मतलब है दूर, और सेंसिंग का मतलब है किसी चीज को सेंस करना, चाहे वो हम अपने जैसे हम अपने आई से किसी दूर के चीजों को सेंस करते हैं और देखते हैं, उसी तरह से हमारे पास एक आर्टिफिशियल आई है जिसको हम स्पेस में भेजते हैं और वहां से हम अर्थ सरफेस को सेंस करने का प्रयास करते हैं कि वहां पे किस तरह की गतिविधियां चल रही हैं, विच टाइप ऑफ थिंग्स आर हैपनिंग देयर, किस तरह के फेनोमेना हो रहे हैं, और उसको हम देखने का मेजर करने का प्रयास करते हैं. सो ए रूडिमेंट्री वे, ए सिंपल डिफिनीशन इज दैट द मेजरमेंट ऑफ ए क्वांटिटी एसोसिएटेड विद एन ऑब्जेक्ट बाई ए डिवाइस दैट इज नॉट इन डायरेक्ट कॉन्टेक्ट विद द ऑब्जेक्ट. सो एनी डिवाइस, इट कैन बी एंटीना प्लेस्ड समवेयर फार फ्रॉम my place, or it can be placed into a helicopter, can be placed into a aeroplane, or can be placed into a specific spacecraft which is designed to do this scanning of the earth surface, jo usko map karne ke liye a special aircraft design kiye jate hain, usme hum sensor fit kar dete hain aur set camera fit kar dete hain, and then we try to sense the earth surface, or we send huge satellite into the space, and those satellite also does the same work. So yahan pe do tarah ki cheeze hoti hain agar aap dekhen to, ek to satellite hota hai aur dusra sensor hota hai. To jo satellite hota hai jisko hum bhejte hain, jis par sensor fit hota hai, usko hum platform bolte hain. So the most useful platform depends on the application, kaun sa application aap use kar rahe hain remote sensing ka, uske basis pe हम सेंस सैटेलाइट चूज करते हैं, कौन सा प्लेटफॉर्म को हमको लेना है और किस तरह का इंफॉर्मेशन हमें चाहिए उसके बेसिस पे. अगर हमें बहुत हाई डिटेल इंफॉर्मेशन चाहिए अर्थ सरफेस का, हमको एक सिटी का प्लानिंग करना है और छोटा सा एक कॉलोनी है उसको वेरी माइन्यूट लेवल पे, इवन मिलीमीटर लेवल पे भी हमको डिटेल चाहिए, और उसके लिए हमें रूट मैपिंग करना है, और हमें अलाइनमेंट मैपिंग करनी है, और हमें सीवरेज मैपिंग करनी है, उसमें बहुत बहुत माइन्यूट डिटेल चाहिए. तो उसके लिए अगर हमें जाना है तो हम हो सकता है कि एरोप्लेन और ड्रोन के द्वारा हम हेल्प हम प्लेटफॉर्म परफॉर्म प्लेटफॉर्म सेलेक्ट करेंगे, और जो ड्रोन और एरोप्लेन और एनी फ्लाइंग ऑब्जेक्ट उसके द्वारा हम अगर एसेस कर लें अर्थ सर्फेस को, तो वो हमारा प्लेटफॉर्म होगा. लेकिन अगर हम बहुत बड़ा लेवल पर स्टडी करना चाहते हैं, अगर हम पूरे हिमाचल पे स्टडी करना चाहते हैं, पूरे इंडिया पे स्टडी करना चाहते हैं, उसके लिए सैटेलाइट पिक्चर लेना है, तो डेफिनेटली हम सैटेलाइट जो माउंटेड है ऊपर स्पेस में, उस प्लेटफॉर्म को यूज करेंगे. तो प्लेटफॉर्म डिपेंड करता है कि आप किस तरह की स्टडी करना चाहते हैं, और उसके बेसिस पे आप डिफरेंट प्लेटफॉर्म लेते हैं, और किस तरह की आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, आपको कितना डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए, या आपको कम डिटेल इंफॉर्मेशन चाहिए, और कितना फ्रीक्वेंट इंफॉर्मेशन चाहिए. सैटेलाइट का लिमिटेशन है, सैटेलाइट एक बार में एक एरिया में हो सकता है कि उसका रिविजिट टाइम 20 दिन 25 दिन 26 दिन या एक महीना हो, तो हमें तुरंत तुरंत चाहिए. हमारे यहाँ फ्लड आ गया तो हमें एक एक घंटे पे मैपिंग करना है कि कैसे फ्लड प्रोपोगेट कर रहा है, आगे की तरफ कैसे फ्लो हो रहा है वाटर का, और ये कहाँ कहाँ जाएगा, तो उसको हमको डेली बेसिस पे मॉनिटर करना है, जिसको हम रियल टाइम मॉनिटरिंग कहते हैं. तो अगर उस तरह का मॉनिटरिंग करना है तो डेफिनेटली है कि हमें या तो ड्रोन का हेल्प लेना पड़ेगा प्लेटफॉर्म, या फिर हेलीकॉप्टर का मदद लेना पड़ेगा, या फिर हम छोटे छोटे जो प्लेन है जो स्पेशली डिजाइंड होते हैं इसी के लिए स्कैनिंग करने के लिए, उनका मदद लेना पड़ेगा. तो आप डिपेंड करता है कि कितना फ्रीक्वेंट आप, अदरवाइज अगर नॉर्मल कोर्स में हमें मैपिंग करना है तो ठीक है, 26 डेज रिविजिट टाइम है अगर हमारा लैंडसैट इमेज का, तो वो भी काफी है हमारे लिए. वो 26 डेज के बाद वो मॉनिटर करता रहता है एक ही अर्थ सरफेस को. तो ये डिपेंड करता है कि किस तरह का आपका क्या पर्पस है, और उस पर्पस जो आपका उद्देश्य है उसके अनुसार आपको इन सारी चीजों की जरूरत होती है. तो वो मोटा मोटी आप जान लीजिए कि रिमोट सेंसिंग क्या है. रिमोट सेंसिंग इज द प्रोसेस ऑफ डिटेक्टिंग एंड मॉनिटरिंग द फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन एरिया बाई मेजरिंग इट्स रिफ्लेक्टेड एंड इमिटेड रेडिएशन at a distance, typically from a satellite or an aircraft. A special cameras collect remotely sensed images which help researchers sense things about the earth. So, jo camera usme mounted hote hain, wo earth ko jo illumination hota hai, jo uski energy hoti hai, usko capture karte hain, aur usko hum process karke fir hum imagery banate hain, jo satellite image jisko bolte hain.
So the camera on satellite and airplanes takes images of large area on the Earth's surface, allowing us to see much more than we can see when standing on the ground, because our eye has some limitation. We cannot see while standing, even in, on the top of the somewhere top in your locality, we have some limitation. But from the above, if we have the good quality camera, you can capture very minute details also, and also of a long area you can scan. Solar systems on ships can be used to create images of the ocean floor without needing to travel to the bottom of the ocean. Cameras on satellites can be used to make images of temperature changes in the ocean. We will see all these examples when we'll proceed further. Okay? Are you getting my voice? Any issue? Yes, sir. Yes, sir. समझ में आ रहा है रिमोट सेंसिंग क्या है? रिमोट सेंसिंग दूर से किसी चीज को सेंस करना है विदाउट गोइंग इनटू टच विद दैट. वो दूरी आपके ऊपर डिपेंड कर सकता है, वो दूरी फ्यू मीटर्स भी हो सकता है और थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर भी हो सकता है. ठीक है, दो चीजें इसमें होती हैं, एक प्लेटफॉर्म होता है और दूसरा सेंसर होता है और कैमरा होता है. तो हम प्लेटफॉर्म को भी जानते हैं नाम से, सैटेलाइट हमारा एक प्लेटफॉर्म है और उसमें जो कैमरा और जो सिस्टम लगा हुआ है जिसके थ्रू हम सेंस करते हैं, वो हमारा बेसिकली उसके ऊपर डिपेंड करता है कि किस तरह का कैमरा है और किस तरह का रिजोल्यूशन होगा, कैचिंग पावर क्या होगी उसकी. ठीक है, सो वी हैव दिस इज द वे वी हैव वी कैप्चर द थिंग्स. सैटेलाइट कैरीज इंस्ट्रूमेंट्स और सेंसर्स व्हिच मेजर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन कमिंग फ्रॉम द अर्थ एटमोस्फेयर सिस्टम. तो आपको पता है कि ये जो सैटेलाइट जो कैमरा है वो क्या सेंस करता है, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो अर्थ इमिट करता है, जो इमिटेड एनर्जी होता है उसी को हम जो वो हमारा जो कैमरा है जो माउंटेड है वो उसको सेंस करता है. और तभी आप देखेंगे तो जो एक कंपोनेंट ऑफ रिमोट सेंसिंग है वो आप देखिए यहाँ पे एनर्जी सोर्स इल्यूमिनेशन सबसे पहला है. तो आपको आप सन जो है वो इल्यूमिनेट करता है ऑब्जेक्ट ऑन द अर्थ सरफेस को पर, और उसके बाद क्या होता है रेडिएशन एंड द एटमोस्फेयर, बीच में एटमोस्फेयर आता है और वो इंटरैक्ट करता है, इंटरैक्शन विद द टारगेट विद द सोर्स एनर्जी, जो सोर्स होता है एनर्जी का उसका इंटरैक्शन होता है टारगेट से, एंड देन रिकॉर्डिंग ऑफ द एनर्जी बाय द सेंसर, और फिर वो जो रिफ्लेक्ट बैक होता है एनर्जी जो इंटरैक्ट करने के बाद टारगेट से उसी को हम सेंसर द्वारा रिकॉर्ड करते हैं, और जो रिकॉर्डिंग होता है जो डिजिटल नंबर में कन्वर्ट करते हैं तो उसी को हम बोलते हैं जो ट्रांसमिशन रिसेप्शन एंड प्रोसेसिंग. सो जो एनर्जी रिकॉर्ड होता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के रूप में रिकॉर्ड होता है, उसको फिर हम कन्वर्ट करते हैं पिक्चर के रूप में, उसको रिसेप्ट जो ट्रांसमिशन होता है उसको हम रिसीव करते हैं और प्रोसेस करते हैं, एंड देन हमारे पास जो ग्राउंड स्टेशन होता है वहां पे हम ये सब प्रोसेस करके एक इमेज प्रिपेयर करते हैं और उस इमेज को फिर हम इंटरप्रेट करते हैं और एनालाइज करते हैं फॉर आवर एप्लीकेशन. तो समझ में आ गया, पूरे रिमोट सेंसिंग में यही मोटा मोटी सात तरह की चीजें होती हैं. पहले एनर्जी आता है सन से, वो इंटरेक्ट करता है ऑब्जेक्ट ऑन द अर्थ सरफेस, सारी चीजों को एनर्जी सन ही देता है और वो इल्यूमिनेट करता है. हर एक ऑब्जेक्ट की अपनी अपनी प्रॉपर्टीज होती है, उसकी गर्म होने की प्रॉपर्टी डिफरेंट होती है. जैसे आप देखते होंगे रॉक बहुत जल्द गर्म हो जाता है लेकिन ओशियन सरफेस धीरे धीरे गर्म होता है. तो जो ज्यादा तेजी से गर्म होता है उसकी रिफ्लेक्ट करने की और इमिट करने की प्रॉपर्टीज भी अलग होती है. ओशियन धीरे धीरे गर्म होता है तो उसको वो एनर्जी को इमिट करने की प्रॉपर्टीज अलग होती है. उन्हीं प्रॉपर्टीज के डिफरेंसेस के बीच में जैसे वेजिटेशन है उसकी इमिट करने की प्रॉपर्टीज अलग होती है. तो ये जो डिफरेंस है, हो सकता है कि हमारा रोड है, रोड बहुत जल्द गर्म होता है उसकी इमिट करने की प्रॉपर्टीज डिफरेंट है. तो ये जो डिफरेंसेज है इमिट करने की प्रॉपर्टीज में, इसी डिफरेंसेज को इमिटेंस रिकॉर्डिंग जो होता है सैटेलाइट में उसी के बेसिस पे हम डिसनेट करते हैं, हम उसको डिफरेंशिएट करते हैं कि अर्थ सर्फेस पे ये कौन कौन सा ऑब्जेक्ट है. तो ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है वो यही है कि आप जो सन है इल्यूमिनेट करता है, अब्जॉर्ब करता है एनर्जी को अर्थ ऑब्जेक्ट और फिर उसके बाद इमिट करता है, उसी इमिटेंस को हमारा जो सेंसर है वो रिकॉर्ड करता है और फिर उसको हम प्रोसेस करके इमेज के रूप में कन्वर्ट करते हैं और कन्वर्ट करके हम ग्राउंड स्टेशन पे
डिस्ट्रीब्यूट करते हैं यूजर्स को, जो इसको इंटरप्रेट करता है अपने अनुसार, अपने यूज के अनुसार, अपने पर्पस के अनुसार, और उसको अप्लाई करता है वेरियस वेज में। एप्लीकेशन हो सकते हैं, हो सकता है कि आप साइक्लोन के पाथ को मॉनिटरिंग करने के लिए कर रहे हो, या फ्लड मैपिंग के लिए कर रहे हैं, या स्नो मैपिंग के लिए कर रहे हैं, या फॉरेस्ट फायर के लिए कर रहे हैं, एनी टाइप ऑफ डिजास्टर विच इज हैपनिंग रियल टाइम और पोस्ट रियल टाइम मैपिंग कर रहे हैं, और हो सकता है कि आप सिंपली लैंड यूज लैंड कवर चेंज स्टडी कर रहे हैं, कैसे लैंड चेंज हो रहा है ओवर द टाइम, उसको आप स्टडी कर रहे हैं, या आप बहुत सारी या वाटर प्रॉपर्टीज को स्टडी कर रहे हैं कि हाउ द क्वालिटी ऑफ द वाटर इज डिटोरिएटिंग, ग्राउंड वाटर के प्रॉपर्टीज को देख रहे हैं कि कैसे ग्राउंड वाटर चेंज हो रहा है ये सब, और जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर को देख रहे हैं कैसे मूवमेंट हो रहा है इन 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 द प्लेट्स, धीरे धीरे प्लेट्स में मूवमेंट होता है, उस मूवमेंट को भी सैटेलाइट इमेज में रिकॉर्ड हो सकता है। फ्रैक्चर जोन्स आप देख सकते हैं, कहाँ कहाँ किस तरह के फ्रैक्चर्स हैं, फॉल्ट है, फोल्ड्स हैं, और उसके बेसिस पे आप एन नंबर ऑफ थिंग्स को अपने सब्जेक्ट स्पेशलाइजेशन के आधार पे आप एनालिसिस कर सकते हैं। इमेज एक ही होता है, उसी इमेज को एक ज्योग्राफर अपने तरीके से यूज करता है, एक जियोलॉजिस्ट अपने तरीके से यूज करता है, फॉरेस्टर अपने तरीके से यूज करता है, सब अपने अपने तरीके से उस इमेज को इंटरप्रेट करते हैं और उसमें से इंफॉर्मेशन निकालते हैं। ठीक है, so we measure the property, the same system has been elaborated here, the intensity of reflected and emitted radiation to the space is influenced by the surface and atmospheric conditions, satellite measurements contain information about the surface and atmospheric conditions, so we measure and you have the atmosphere in between, so atmosphere bhi interact karta hai incoming solar radiation se and outgoing terrestrial radiation jisko सैटेलाइट ऑब्जर्व करता है, तो इसीलिए इसमें नॉइज भी आ जाती है, क्लाउड आ जाता है बीच में एटमॉस्फेयर में, तो जब क्लाउड आ जाता है तो हमारा ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग उसको क्लाउड के नीचे की प्रॉपर्टीज को ठीक से ऑब्जर्व नहीं कर पाता है, सो वी हैव सम एल्गोरिदम टू रिमूव द क्लाउड फ्रॉम द सैटेलाइट पिक्चर। ठीक है, तो उसको हम रिमूव करते हैं। कुछ क्या होता है इसमें, आप जानते हैं फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा, जो एनर्जी आती है वो एटमॉस्फेयर को पास करती है, और एटमॉस्फेयर में बहुत सारे डस्ट पार्टिकल होते हैं, गैसेज होते हैं, सूट्स होते हैं, उससे क्या होता है रिफ्लेक्ट बैक हो जाता है, बहुत सारा रिफ्रैक्शन होता है, स्कैटरिंग होता है, उससे बहुत सारा एनर्जी का प्रॉपर्टीज डेविएट होता है, उन एनर्जीज के प्रॉपर्टी का जो डेविएशन होता है उसको फिर हम करेक्ट करते हैं, इसीलिए हम बहुत सारे करेक्शंस करते हैं सैटेलाइट इमेज में, रेडियोमेट्रिक करेक्शन करते हैं उसमें, ऑर्थोमॉर्फिक करेक्शन करते हैं, तो कई तरह के हम करेक्शंस उसमें अप्लाई करते हैं, सो दैट हम जो नॉइज है सैटेलाइट पिक्चर में उसको हम रिमूव कर सकें। तो दिस इज द प्रॉपर्टी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। आपको पता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के वेवलेंथ के बेसिस पे हमने उसको डिमार्केट किया है, गामा रेज में, एक्स रेज में, अल्ट्रा वायलेट, इंफ्रारेड, विजिबल, इंफ्रारेड, माइक्रोवेव एंड टीवी एंड रेडियो वेव्स। तो जो गामा है, शुरू करते हैं हम गामा रेज से, उसकी जो वेवलेंथ होती है बहुत छोटी होती है, लेकिन जैसे जैसे हम रेडियो की तरफ बढ़ते हैं वेवलेंथ हमारा इंक्रीज करता जाता है, और ये जो वेवलेंथ है इसी वेवलेंथ की प्रॉपर्टी को के बेसिस पे हम जो हमारा सेंसर है वो डिफ्रेंशिएट करता है ऑन द प्रॉपर्टीज अर्थ सर्फेस के फीचर्स को, और जनरली जो हमारा ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग है वो विजिबल बैंड में काम करता है। So the visible band lies between 0.4 to 0.7 micrometers, and within this we see the things, but we cannot see in infrared band, but satellite image also work, the optical remote sensing also work into the infrared system, we only see the visible system, okay, this red, green or blue ranges, okay, and we don't go into them, our eyes don't have the capability to read the infrared. So this visible range, if you will see here, so these are the basically, this is the range, most of the optical remote sensing works into this only, okay, and we have different properties like blue, then we have the green, and then we have the red. So this the property of illumination of these bands, green, blue and red, gives us the picture of the Earth's surface.
like this one of the example of interaction with earth surface through the, with the vegetation. If you see here, there are four bands in the visible visible spectrum which are interacting with this this tree. The tree, we see tree in a green way. Why? You will see here the explanation that the examples you read here, the examples: healthy green vegetation absorbs blue and red wavelength and reflects green and infrared. So two things are being reflected. One is the infrared, another is the green one. But because we don't have the capability to see through our naked eye this infrared, we only see the green, and that is why the vegetation looks green to us, to our eyes. If you will use the infrared looking glass, and then the vegetation will look like different color. Infrared and green will be mixed, and so the vegetation, when you will see in the open, the vegetation will look you in different color. Here we see the vegetation as a green because the vegetation has the capability, jo solar energy aata hai, usme se red ko, green ko aur blue ko ye completely absorb kar leta hai. Kyon kar leta hai? Isme chlorophyll content hote hain, jo wo cheez jo usko absorb kar leti hain. और केवल ग्रीन और इंफ्रारेड, ये जो दोनों है, ये रिफ्लेक्ट बैक होता है और इसी को सेंसर एब्जॉर्ब करता है, ग्रीन और इंफ्रारेड. ओके, सो सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब करता है रेड बैंड को और सबसे ज्यादा रिफ्लेक्ट करता है इंफ्रारेड को. तो जब हमें वेजिटेशन के बारे में स्टडी करना होता है सैटेलाइट इमेज में, तो हम इंडाइसेज यूज करते हैं और वो इंडाइसेज इसी पे काम करती है कि हम जो दो बैंड होते हैं सैटेलाइट इमेज, कई तरह के बैंड में आते हैं, चार पांच छह सात बैंड होते हैं, कि एक बैंड ग्रीन का होता है, एक बैंड ब्लू का होता है, एक बैंड रेड का होता है, एक इंफ्रारेड का होता है, शॉर्ट वेव इंफ्रारेड का होता है, थर्मल बैंड होता है. इन सबको जब हम मर्ज करते हैं, मोजैक करते हैं, तब हमारा एक कंप्लीट सैटेलाइट इमेज जो आरजीबी कलर में बनता है, रेड ग्रीन और ब्लू कलर में हम उसको बनाते हैं. तो जब हम वेजिटेशन का स्टडी करते हैं तो हम क्या करते हैं, जो वेजिटेशन जिसको सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब करता है जिस बैंड को, और जिस बैंड को सबसे ज्यादा रिफ्लेक्ट करता है, उस उन दोनों को एक दूसरे से माइनस कर देते हैं. तो जब माइनस करते हैं तो हमें वेजिटेशन सेटेलाइट इमेज में पूरा उभर के सामने आ जाता है कि ये हमारा वेजिटेशन है. ठीक है, समझ में आ रहा है? इसको हम इंडाइसेस बोलते हैं. कई सारे इंडाइसेस हैं, NDVI इसका नाम है, नॉर्मलाइज्ड डिफरेंस वेजिटेशन इंडेक्स. उसी तरह हम नॉर्मलाइज्ड डिफरेंस स्नो इंडेक्स है, नॉर्मलाइज्ड डिफरेंस वाटर इंडेक्स है. तो जो चीजें हमें सैटेलाइट में से निकालनी होती है, उसका मूल मंत्र यही है कि उसमें वो जो वाटर है, वाटर क्या करता है, जिसको सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब करता है, जो हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रॉपर्टीज है, जो ये RGB है, इसमें से जिसको सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब करता है और जिसको सबसे ज्यादा रिफ्लेक्ट करता है, उन दोनों बैंड को लेते हैं, हमें वो जो सैटेलाइट इमेज हमें पिक्चर आती है सॉफ्टवेयर के थ्रू, वो हमारा जो ओरिजिनल प्रॉपर्टी होता है उस चीज का, चाहे वो वेजिटेशन हो या फिर वाटर हो या फिर स्नो हो या बिल्टअप एरिया हो, सबका इंडाइसेज हम यूज करते हैं. समझ में आ रहा है इंडाइसेज क्या होता है, क्यों हम यूज करते हैं? यस सर. सो इंटरेक्शन विद द अर्थ सरफेस आप देख चुके हैं इसको. अब नाउ आई एम स्केपिंग दिस. स्पेक्ट्रल सिग्नेचर भी उसी से बनता है. हर एक चीज का अपना अपना स्पेक्ट्रल सिग्नेचर होता है. अगर हम आगे बढ़े यहाँ पे तो देखिए, कलेक्ट करने का सिस्टम है जो मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ. हर एक का अलग अलग प्रॉपर्टीज है, रिफ्लेक्टिंग प्रॉपर्टीज है, रेडिएटिंग प्रॉपर्टीज है, और उसी को जो हमारा सेंसर है रीड करता है और उससे हम ट्राई करते हैं डिफरेंस करने का अर्थ सरफेस पे ऑब्जेक्ट्स को. सो देयर आर फ्यू थिंग्स व्हिच वी हैव टू गो इनटू दिस रिमोट सेंसिंग, जिसको जानने की जरूरत है. पहला, सैटेलाइट वर्सेस सेंसर, जिसको कि हम थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर चुके हैं. सैटेलाइट ऑर्बिट्स क्या होता है, स्पेक्ट्रल रिजोल्यूशन क्या होता है, स्पेशियल रिजोल्यूशन क्या होता है, टेम्पोरल रिजोल्यूशन क्या होता है, और रेडियोमेट्रिक रिजोल्यूशन क्या होता है. ठीक है, स्पेक्ट्रल जो प्रॉपर्टीज होती है स्पेक्ट्रम की, उसके बेसिस पे बना है स्पेक्ट्रल रिजोल्यूशन. स्पेशियल स्थानिक, कितने बड़े एरिया को कैप्चर कर रहा है. टेम्पोरल होता है
सामयिक, उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, और रेडियोमेट्रिक प्रॉपर्टी जो होता है, जो वो बिट पे डिपेंड करता है, कितना बिट इमेज है, 8 बिट, 10 बिट, 12 बिट, उसके बेसिस पे जो पिक्सल होते हैं, जो ग्रे कलर में जो पिक्सल होते हैं सैटेलाइट में, वो उनके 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 उसको स्ट्रेच को दिखाता है कि ये कितना स्ट्रेच कर सकते हैं हम इसको किसी ऑब्जेक्ट को थ्रू रेडियोमेट्रिक रिजोल्यूशन। तो अभी हम देखते हैं सैटेलाइट वर्सेस सेंसर। तो सैटेलाइट क्या होता है, ऑलरेडी मैंने आपको बताया हुआ है कि सैटेलाइट क्या है, एक प्लेटफॉर्म है जिसको हम यूज करते हैं माउंट करने के लिए इंस्ट्रूमेंट, जो सेंसर कहा जाता है, ठीक है। सो वी हैव लैंडसैट सैटेलाइट, एंड उसपे क्या है, दो तरह के इंस्ट्रूमेंट है, OLI है और TIRS है, दोनों अलग अलग काम करते हैं। एक हमारा रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है, दूसरा है, दोनों रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट, एक हमारा लैंडस्केप मॉनिटरिंग करता है, दूसरा हो सकता है कि टेम्परेचर थर्मल मैपिंग करता है, ठीक है। तो उसी तरह से एक्वा सैटेलाइट है, एक्वा सैटेलाइट में देखिए कितने इंस्ट्रूमेंट है, मोदीस है, एयर्स है, इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट सैटेलाइट हम उस पर माउंट किए हुए हैं और सेंसर माउंट किए हुए हैं, और वो सेंसर की प्रॉपर्टीज है, वो अपने प्रॉपर्टीज के अनुसार चीजों को रीड करता है। ओके, ऑर्बिट्स क्या हैं? ऑर्बिट दो तरह के होते हैं सैटेलाइट माउंट करने के, एक पोलर ऑर्बिट होता है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट होता है। एनर्जी सोर्स, सैटेलाइट दो तरह के एनर्जी सोर्सेस से काम करते हैं, एक पैसिव और दूसरा एक्टिव, जो पैसिव रिमोट सेंसिंग जिसको बोलते हैं और एक्टिव रिमोट सेंसिंग बोलते हैं, अभी विल एक्सप्लेन इट। सोलर एंड टेरेस्ट्रियल स्पेक्ट्रा होता है, जो हम ऑलरेडी एक्सप्लेन देख चुके हैं, विजिबल होता है, अल्ट्रावायलेट होता है, इंफ्रारेड होता है, माइक्रोवेव होता है। मेजरमेंट टेक्निक होती है, एक स्कैनिंग होता है, एक नॉन स्कैनिंग होता है, इमेजर होता है, साउंडर्स होता है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट वे से डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स को यूज करते हैं, जैसे हम अगर ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग की बात करें तो हम स्कैनिंग करते हैं, ठीक है, और सरफेस को स्कैन करते हैं, इमेज करते हैं, इमेजिंग करते हैं। लेकिन जब हम पैसिव एक्टिव रिमोट सेंसिंग की तरफ जाते हैं तो हम साउंडर्स यूज करते हैं, जैसे हम बीम्स को भेजते हैं और वो बीम फिर रिटर्न आती है सेंसर के पास, इंटरैक्ट करके ऑब्जेक्ट से, उसको हम रीड करके उसकी प्रॉपर्टी को रीड करते हैं और फिर ऑब्जेक्ट के बारे में पता करते हैं कि हमारा फॉरेस्ट लैंड है, हमारा वाटर बॉडी है, या सो ऑन। रिजोल्यूशन स्पेशियल टेम्पोरल स्पेक्ट्रल रेडियोमेट्रिक लो एंड हाई डिपेंड करता है किस तरह का ऑब्जेक्ट है, किस तरह का एरिया है, किस तरह का काम आप करना चाहते हैं। एप्लीकेशन, सो मेनी एप्लीकेशन आर देयर, अदर वेदर, ओशियन का लैंड मैपिंग, एटमोस्फेरिक फिजिक्स, एटमोस्फेरिक केमिस्ट्री, एयर क्वालिटी, रेडिएशन बजट, वाटर साइकिल एंड कोस्टल मैनेजमेंट, एंड ऑल्सो द स्नो एंड ग्लेशियर मैनेजमेंट। कुछ भी आप स्टडी कर सकते हैं थ्रू रिमोट सेंसिंग। तो जो ऑर्बिट्स हैं, आप अब देखिए यहाँ पे दो तरह के ऑर्बिट्स होते हैं, एक जियो स्टेशनरी। जियो स्टेशनरी का मतलब ही है, जियो मतलब अर्थ, स्टेशनरी मतलब फिक्स कर दिया गया। तो हमने अपने जो सेंसर है, जो हमारा सैटेलाइट है, उसको हमने फिक्स कर दिया है, देखिए एक ही जगह पे फिक्स है ये, और ये उतना ही मूव करता है जितना कि हमारा रोटेशन होता है अर्थ का। तो रोटेशन के साथ इसका मूवमेंट सिंक्रोनाइज है, इसलिए हमेशा ये एक ही जगह का पिक्चर लेता रहता है। और इसकी हाइट होती है लगभग 36,000, अराउंड 36,000 किलोमीटर अबव द अर्थ सरफेस। ये एक बड़े एरिया को, एक बड़े फिक्स एरिया को 24x7 मैप करता रहता है, हमेशा एक ही एरिया को देखता रहता है, इसलिए इसको जियो स्टेशनरी सैटेलाइट बोलते हैं, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। सो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट दो वर्ड है, जियो, जियो मीन्स अर्थ, अर्थ के साथ हमने इसको स्टेशन कर दिया, और अर्थ के साथ ये हमेशा स्टेशनरी है, ये इसी प्रोपोर्शन ऑफ एरिया को हमेशा देखता रहेगा। तो इसकी क्या बेनिफिट है, इसका बेनिफिट ये है कि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट का हम यूज करते हैं कम्युनिकेशन के लिए, क्योंकि कम्युनिकेशन के लिए हमें जरूरी है कि हमारे एक एरिया को फिक्स तरीके से वो हमेशा देखता रहे। प्लस सम वेदर मैपिंग, वेदर के लिए भी, फोरकास्ट के लिए भी हम इसको हम जियो स्टेशनरी सैटेलाइट को यूज करते हैं। देखिए आप यहाँ पे एक जिफ इसका दिख रहा होगा, ये उसी तरह से मूव कर रहा है, यहाँ पे इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पे ये देख रहा है अर्थ सरफेस को, और ये उतना ही मूव कर रहा है जितना रोटेट करता है हमारा अर्थ अपने एक्सिस पे। तो जितनी तेजी से वो रोटेट कर रहा है उतनी तेजी से रिवॉल्व हो रहा है अराउंड द अर्थ इन एक्सिस, ठीक है। तो हमेशा आप देख रहे हैं कि एक ही प्रॉपर्टी, एक ही जगह को ये मॉनिटर कर रहा है, 24x7 पिक्चर लेता रहता है।
इसलिए इसका कोई रिविजिट टाइम नहीं होता है, ये हमेशा एक जगह फिक्स है और एक पूरे बड़े से एरिया, ग्लोब के किसी बड़े से एरिया को हमेशा देखता रह रहा है, ठीक है। दूसरा होता है पोलर ऑर्बिटिंग सैटेलाइट, इसका ग्लोबल कवरेज होता है, ये हर एक अर्थ को, पूरे अर्थ को एक बैंड के रूप में मॉनिटर करता है और पोलर टू पोलर, नॉर्थ पोल टू साउथ पोल ये अलाइंड होता है। देखिए यहाँ जीप में प्रॉपर्टी आपको दिख रहा होगा, नॉर्थ टू साउथ पोल ये अलाइंड होता है और मूव करता रहता है, अर्थ अपना रोटेट करती रहती है, ठीक है, और उस रोटेशन के बेसिस पे ये बस एक ही जगह के, एक ही जगह पिक्चर लेता रहता है, लेकिन चूंकि अर्थ रोटेट करती रहती है इसलिए सारे अर्थ के हर एक पार्ट्स इसके पास से गुजरते हैं और ये उसको रीड करता जाता है। इसका रिविजिट टाइम होता है, ये पोलर ऑर्बिटिंग में भी हो सकता है, नॉन पोलर ऑर्बिटिंग में भी हो सकता है, ठीक है। और नॉन पोलर में ये नॉन ग्लोबल कवरेज होता है, छोटे से एरिया को फिक्स किया जाता है, बट उसमें इसका इंक्लाइनेशन डिफरेंट हो जाता है। लेकिन पोलर ऑर्बिटिंग में इसका इंक्लाइनेशन भी होता है, बट ये पूरा का पूरा एक एरिया को लगभग रिविजिट टाइम, जैसे लैंड सेट का है 26 डेज, 26 डेज में अर्थ रोटेट करके फिर उस सैटेलाइट के पास आ जाती है और वो उसको रीड कर लेता है। तो किसी का रिविजिट टाइम बहुत जल्दी भी है, वो 1 से 4 दिन भी है, किसी का रिविजिट टाइम, वो डिपेंड करता है सैटेलाइट, किस तरह के सैटेलाइट को हमने लॉन्च किया हुआ है और क्या उसकी प्रॉपर्टीज हमने फिक्स की है, ठीक है। इसका जो स्वात होता है, ये दो तरह के, कई तरह के हो सकते हैं, ये आपका हाई रिजोल्यूशन भी सैटेलाइट हो सकता है, लो रिजोल्यूशन, कोर्स रिजोल्यूशन सैटेलाइट हो जाता है। जितना रिजोल्यूशन आपका हाई होगा उतना ही जो इसके, उतना ही ज्यादा पिक्सल और उतना ही ज्यादा इमेजेस आपको लगेंगे चीजों को रीड करने के लिए, अर्थ सरफेस को रीड करने के लिए। सो इमेज जो है आपका बल्की हो जाता है, एक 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 एरिया को देखने में आपको ज्यादा समय लगेगा, तो हेवीनेस बढ़ जाती है, डेटा का साइज बढ़ जाता है, ये सारी चीजें डिपेंड करता है। सो आपको थोड़ा सा ट्रेड ऑफ करना पड़ता है बिटवीन द स्पेशियल रिजोल्यूशन एंड योर वर्क, किस तरह का आपका काम है। समझ में आ रहा है? यस सर, यस सर, ठीक है। और जहां नहीं समझ में आप पूछ लीजिएगा आप लोग, ठीक है जी सर। तो दो तरह के सैटेलाइट सिस्टम है, एक जियो स्टेशनरी जो एकदम फिक्स रहता है, ठीक है, एक ही एरिया ऑफ द अर्थ सरफेस को हमेशा मॉनिटर करता रहता है। दूसरा है पोलर ऑर्बिटिंग सैटेलाइट जो पोलर टू पोलर फिक्स होता है और वो रोटेट करता रहता है और उसके साथ जो अर्थ आता रहता है उसको वो मॉनिटर करता रहता है, क्योंकि अर्थ भी अपने एक्सिस पे रोटेट करता रहता है, ठीक है। इसमें दो तरह के भी हो सकते हैं, नॉन पोलर भी हो सकता है जो नॉन ग्लोबल एवरेज कवरेज होता है, किसी एक एरिया को ही वो मॉनिटर करता है और रोटेट करता रहे, जैसे ये सेकंड वाला आप देख रहे हैं, सेकंड वाला देखिए वो मॉनिटर कर रहा है किसी एक एरिया को, ठीक है। TRMM इमेजेस भी हैं जो थोड़े से स्लाइंटेड मॉनिटर करता है, पूरे एरिया को नहीं कवर कर पाता है, ठीक है। देन सैटेलाइट सेंसर्स, दो तरह के सेंसर होते हैं, इट्स अ वेरी सिंपल वन, एक पैसिव होता है और एक एक्टिव होता है। पैसिव नॉर्मल कंडीशन में पैसिव होता है, जिसमें कि हम सोलर एनर्जी को लेते हैं, जिसको हमने आपको एक्सप्लेन किया है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रॉपर्टीज और कैसे रीड करता है सेंसर। इसमें क्या होता है कि सन द्वारा सब इल्यूमिनेट होते हैं ऑब्जेक्ट ऑन द अर्थ सरफेस और उसी के बेसिस पे ये, उसी के जो पार्थिव विकिरण होता है, पार्थिव विकिरण जानते हैं आप लोग, टेरेस्ट्रियल रेडिएशन, तो उस पार्थिव विकिरण के प्रॉपर्टीज को जो है रीड करता है और रीड करने के बाद आपको जो इमेजेस क्रिएट होता है उसको हम बोलते हैं पैसिव रिमोट सेंसिंग, क्योंकि इसमें कोई एक्टिव वो नहीं है, इल्यूमिनेटर नहीं है, यहाँ पैसिव इल्यूमिनेटर है और वो है सन, ठीक है ना। सो द रेडिएंट एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू बायोफिजिकल क्वांटिटी सच एज टेम्परेचर, प्रेसिपिटेशन, सॉइल मॉइस्चर, क्लोरोफिल एक्सेट्रा। एग्जाम्पल है लैंडसेट, मोडिस, TRMM, माइक्रोवेव इमेजर, मोदिस और AIRS, ये जितने इमेजेस क्रिएट होते हैं इनके द्वारा, ये सब पैसिव रिमोट सेंसिंग का पार्ट है। और आज के लिमिटेशन क्या है इस पैसिव रिमोट सेंसिंग का, कि जैसे मान लीजिए कि क्लाउड आ गया, अब नीचे तो सन का एनर्जी गया नहीं, सन उसको नीचे के पार्ट को इल्यूमिनेट किया नहीं, वो ब्लैक पैचेज में आ जाएगा, क्योंकि वहां से कोई टेरेस्ट्रियल रेडिएशन सेंसर के तरफ आया नहीं, उसको रोक दिया क्लाउड ने, तो सेंसर उसको रीड नहीं कर पाया। या नाइट का टाइम है तो वो रीड नहीं कर पाएगा पैसिव रिमोट सेंसिंग, क्योंकि जब तक सन नहीं होगा
ऑब्जेक्ट इल्यूमिनेट नहीं होंगे, हमारा सेंसर उसको रीड नहीं करेगा। तो इस प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए और इसको दूर करने के लिए हम एक्टिव रिमोट सेंसिंग की तरफ बढ़े हैं, और एक्टिव रिमोट सेंसिंग थोड़ा कॉस्टली है क्योंकि इसमें हमें एक्टिव उसको रेडिएटर की जरूरत होती है जो बीन्स को रेडिएट करता है। तो इसमें एक्टिव रिमोट सेंसर सेंड्स बीन्स ऑफ रेडिएशन ऑन द अर्थ एटमोस्फेयर सिस्टम एंड मेजर बैक स्कैटर्ड रेडिएशन, जो वहां से स्कैटर्ड होकर रेडिएशन आता है उस सेंसर के पास, उसको ये टकरा के जो रिटर्न होके आता है उसको ये मेजर करता है। सो द बैक स्कैटर रेडिएशन इज कन्वर्टेड टू जियोफिजिकल क्वांटिटीज। एडवांटेज क्या है, कैन बी यूज डे और नाइट, कैन पेनिट्रेट क्लाउड कवर। सो हमारे पास बहुत सारे ऐसे एरिया हैं जैसे कोस्टल एरिया, अगर हमें मैपिंग करना है कोस्टल एरिया का, हमेशा वहां पे क्लाउड कवरेज होती है, आपको कभी भी बहुत कम टाइम वहां पे क्लियर पिक्चर मिलेगा। तो अब हम उसको कैसे मैप करेंगे, हमें जाना पड़ेगा एक्टिव रिमोट सेंसिंग की तरफ, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि कोई स्पेसक्राफ्ट है उस पर हम, या एयरक्राफ्ट है उस पर हम इसको माउंट कर देते हैं और सेंसर के थ्रू बीम भेजते हैं, और उस बीम को जो प्रॉपर्टी होती है स्कैटर्ड होके वहां तक आता है सेंसर के पास, उसको रीड करता है और उसके बेसिस पे हम पता करते हैं कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो कैसा है। इसका डिसएडवांटेज क्या है, चैलेंजिंग टू प्रोसेस, बहुत डिफिकल्ट होता है बिकॉज स्कैटरिंग कई तरह से होता है, उसके बहुत सारे प्रॉपर्टीज हैं, रैलीग स्कैटरिंग है, माय स्कैटरिंग है, बहुत सारी चीजें हैं, उसको कैसे उस स्कैटरिंग के बीच जो प्रॉपर्टी है उसको ठीक करने में बहुत समय लगता है और प्रोसेस करने में टाइम लगता है, इसलिए ये एक चैलेंजिंग है और ये थोड़ा कॉस्टली है बिकॉज हमेशा आपको एयरक्राफ्ट या किसी ऐसे माउंटेन उसकी जरूरत पड़ती है जो, बट रडार एंड लीडार दो ऐसे सिस्टम है जिसको हम यूज कर रहे हैं। रडार सिस्टम आप जानते होंगे, मिलिट्री हमारी फ्रीक्वेंटली यूज करती है, वो सब एक्टिव रिमोट सेंसिंग है। रडार से हम बीम को भेजते हैं और जो हमारा बीम जाता है वो टकरा के आता है ऑब्जेक्ट से, और तभी रडार, तभी आप देखते हैं कोई फ्लाइंग ऑब्जेक्ट है उससे टकराता है और फिर आके आपको इन्फॉर्मेशन देता है कि हाँ समथिंग इज फ्लाइंग देयर, और फिर आप आइडेंटिफाई करते हैं उसके स्कैटरिंग प्रॉपर्टीज को रीड करके कि ये क्या ऑब्जेक्ट है, और फिर आप उस पर डिसीजन लेते हैं। तो ये थोड़ा सा कॉस्टली है और अभी डेवलपमेंट फेज में है, बहुत सारा इसमें डेवलपमेंट हुआ है, इसके अलग सॉफ्टवेयर भी आए हुए हैं जिसपे आप काम करते हैं, बट स्टिल पब्लिक डोमेन में, ओपन एक्सेस में ये नहीं है जैसा कि हमारा पैसिव रिमोट सेंसिंग के इमेजेज हैं। पैसिव रिमोट सेंसिंग के बहुत सारे इमेजेज हमारे पब्लिक डोमेन में एक्सेसेबल हैं जिसको हम एक्सेस कर सकते हैं। ओके, सो दिस इज द वे वी सी हियर। सो एक्टिव रिमोट सेंसिंग, हमने पल्स भेजा है, इंस्ट्रूमेंट पल्स, सो इट नीड्स द पावर टू जनरेट, ठीक है ना, तभी तो पल्स जाएगा और फिर उसको रिफ्लेक्ट बैक होके जो स्कैटर्ड होके आता है उसको हम रीड करते हैं। और पैसिव रिमोट सेंसिंग में आप ब्राइटनेस को, टेम्परेचर को और जो इमिसिविटी है उसको रीड करते हैं। स्पेक्ट्रल रिजोल्यूशन क्या होता है, कितने अच्छे तरीके से हम जो हमारा स्पेक्ट्रम है उसको हम डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हैं। तो इसी तरह से हमारा मल्टी स्पेक्ट्रल और हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजेज होती हैं। जनरली हमारे जो अभी तक के सैटेलाइट, जो पॉपुलर सैटेलाइट सिस्टम है जैसे लैंडसैट है, मोदीस है, ये सब हमारे मल्टी स्पेक्ट्रल बैंड में है जिसमें 7 से 11-15 बैंड्स हैं, मोदीस का 36 बैंड है। लेकिन जैसे ही हाइपर स्पेक्ट्रल में हम आते हैं हमारी कैपेबिलिटी बढ़ जाती है, हम बहुत ईजी वे में अर्थ सर्फेस के चीजों को बहुत माइन्यूटली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक फॉरेस्ट है और फॉरेस्ट में भी कुछ फॉरेस्ट का पेड़ ऐसा है जो कि बीमार हो गया है, वहां पे क्लोरोफिल कंटेंट उतना अच्छा नहीं है, और कुछ बहुत हेल्दी वेजिटेशन है। लेकिन हम जब मल्टी स्पेक्ट्रल में काम करेंगे तो हो सकता है कि हम उसको डिफ्रेंशिएट ना कर पाए, लेकिन जब हाइपर स्पेक्ट्रल में जाते हैं तो हम आराम से डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं कि ये डिजीज ट्री है और ये हेल्दी ट्रीज है। सो हमारी प्रॉपर्टी जो डिसर्न करने की, जो हमारी फाइनर स्पेक्ट्रल रिजोल्यूशन जो है, फाइनर डिफ्रेंसिएशन जो है, हम उसके बेसिस पे, स्पेक्ट्रल रिजोल्यूशन के बेसिस पे कर सकते हैं, ठीक है। सो स्पेक्ट्रल रिजोल्यूशन हमें एक कैपेबिलिटी देता है कि हम कितने अच्छे तरीके से नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स को डिफ्रेंसिएट कर सकते हैं, या एक ही ऑब्जेक्ट के डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज को भी हम रीड कर सकते हैं।
स्पेशियल रिजोल्यूशन, जैसा कि आप जानते हैं कितने बड़े स्थानिक एरिया को हम एक बार में हम पिक्चर ले पा रहे हैं बाय द सेंसर। तो 1 मीटर भी हो सकता है, 10 मीटर भी हो सकता है, 30 मीटर भी हो सकता है, किलोमीटर में भी हो सकता है। स्पेशियल रिजोल्यूशन जितना नीचे लाएंगे, हाई करेंगे 1 मीटर बिलो 1 मीटर, उतना ही हमारा जो पिक्चर की क्वालिटी है इम्प्रूव हो जाएगी, लेकिन हमारा साइज भी बढ़ जाएगा। और जितना ही हम कम करेंगे स्पेशियल रिजोल्यूशन, जैसे 100 किलोमीटर में चले जाएंगे, तो हमारा क्या है, क्वालिटी ऑफ जो पिक्चर है, सैटेलाइट पिक्चर है, वो हमारा डिग्रेड होगा और कम इंफॉर्मेशन हमको मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कई सारे सेंसर यहाँ पे हैं जिसका स्पेशियल रिजोल्यूशन दिया है। डिजिटल ग्लोब 1 to 4 मीटर, लैंडसैट 30 मीटर, मोदिस 250 मीटर to 1 किलोमीटर, ग्लोबल प्रेसिपिटेशन मिशन GPM डुअल फ्रीक्वेंसी रडार 5 किलोमीटर। सो डिपेंड करता है नेचर, जैसे वेदर सैटेलाइट है, वेदर सैटेलाइट में हमें जरूरी नहीं है कि स्पेशियल रिजोल्यूशन हमारा 1 मीटर का हो। अगर वेदर सैटेलाइट है तो हमारा 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर का भी स्पेशियल रिजोल्यूशन है तो कोई दिक्कत नहीं है, हमें बस मूवमेंट देखना है उसका, जो साइक्लोन है या किसी तरह की वेदर फेनोमेना है उसको देखना है। तो डिपेंड करता है आपका काम कैसा है, नेचर ऑफ वर्क के अनुसार यू हैव टू डिसाइड विच टाइप ऑफ स्पेशियल रिजोल्यूशन विल फिट यू। मान लीजिए कि हमें ज्यादा हाई रिजोल्यूशन स्पेशियल इमेज की जरूरत नहीं है, लेकिन हम हाई रिजोल्यूशन स्पेशियल इमेज को लेकर काम कर रहे हैं, तो क्या होगा, एक तो हमारा प्रोसेस लेंदी हो जाएगा, हमें कैलकुलेट करने में समय लगेगा, ज्यादा बड़े डेटा सेट्स को हमें हैंडल करना पड़ेगा। जहां हमारा एक इमेज से काम बनेगा वहां हम 4 या 5 इमेज लेनी पड़ेंगे, बिकॉज हम हाई रिजोल्यूशन पे काम कर रहे हैं, बट उसकी हमें जरूरत नहीं है हमारे काम को लेकर। मान लीजिए हमें पूरे इंडिया के फॉरेस्ट को मैपिंग करना है, तो हमें बहुत हाई रिजोल्यूशन इमेज की जरूरत नहीं है, मोदीस पे भी काम कर सकते हैं 250 मीटर और 1 किलोमीटर रिजोल्यूशन पे। हमें जरूरत नहीं है कि लैंडसेट 30 मीटर रिजोल्यूशन पे जाएं, इतना बल्की डेटा सेट्स यूज करें। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? यस सर। स्पेशियल रिजोल्यूशन आपको बताता है कि कितने अच्छे तरीके से आपका स्पेस जो है, स्थान है, उसको एक सैटेलाइट पिक्चर रीड कर पा रहा है, सैटेलाइट सेंसर रीड कर पा रहा है। देखिए डिफरेंट डिफरेंट स्पेशियल रिजोल्यूशन है, लैंडसेट इमेजेज है, TRMM है जो वेदर सैटेलाइट है, देखिए 25 स्क्वायर किलोमीटर का रिजोल्यूशन होता है, पूरे अर्थ सरफेस को एक रीड कर लेता है। ठीक है, लैंड कवर है, टेरा है, मोदीस पूरे कॉन्टिनेंट को रीड कर रहा है, 1 किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर में है। ठीक है, ग्रेस और भी ज्यादा है, 150,000 स्क्वायर किलोमीटर, पूरे अर्थ सर्फेस को एक बार में रीड करता है। तो उसी के अनुसार सेटेलाइट कहाँ माउंट है स्पेस में वो भी डिपेंड करता है। हाई रिजोल्यूशन सेटेलाइट के लिए सेटेलाइट बहुत नीचे माउंट होता है स्पेस में, और लो रिजोल्यूशन के लिए ऊपर माउंट होता है। वेरी कोर्स रिजोल्यूशन के लिए उसकी ऊंचाई बहुत होती है, क्योंकि वो पूरे अर्थ को उसको देखना होता है एक बार में। ठीक है, टेम्पोरल रिजोल्यूशन वही रिविजिट टाइम होता है जो मैंने आपको बता दिया है। लैंडसेट का 16 दिन होता है, मोदीस का 2 डेज होता है। कमर और व्यू जो है ये कमर्शियल सेटेलाइट है, वेरी हाई रिजोल्यूशन है, लेकिन इसका 1 से 2 दिन होता है। ठीक है, 2 दिन में वो पूरे अर्थ को एक बार पूरा का पूरा रीड कर लेता है, मैप कर लेता है। लैंडसेट 16 डेज में पूरे अर्थ को जहां से वो गया है, मैपिंग किया है, वहां फिर दोबारा वो 16 डेज के बाद मैप करता है। तो यानी 16 डेज के बाद आपको पैचेज दोबारा आपको उस एरिया का मैप मिल जाएगा। मोदीस का भी 2 डेज होता है। रेडियोमेट्रिक रिजोल्यूशन मैंने आपको बताया, ये बिट पे डिपेंड करता है, कितना आपका रिकॉर्डिंग कैपेसिटी है। 12-bit सेंसर है, 10-bit सेंसर है, 8-bit सेंसर है, 6-bit सेंसर है, उसके बेसिस पे जो ग्रे बैंड है, जैसे MSS में हमारा 0 to 63, तो अगर किसी चीज को देखना है और डिफ्रेंशिएट करना है तो आपके पास 0 से लेकर 63 बैंड ग्रे पिक्सल अवेलेबल है, लेकिन अगर हम 8-bit कर देंगे तो वो बढ़ जाएगा, 2:8 हो जाएगा, यानी 256 लेवल आपके पास है। 0 से लेकर 255 तक आप उसको स्ट्रेच करके आप उतना तक डिफरेंशिएट कर सकते हैं। हाँ, हो सकता है हमारी नेकेड आई उसको ना डिफरेंशिएट कर पाए, लेकिन पिक्सल जो उसमें सैटेलाइट पिक्चर में है वो 0 to 255 ग्रे बैंड में अवेलेबल है। उसी तरह अगर 10-bit है तो और उसकी कैपेबिलिटी बढ़ जाती है, 12-bit है तो और उसकी कैपेबिलिटी डिसेंट करने की बढ़ जाती है। देखिए आप यहाँ पे समझ में आ रहा है, 2 लेवल्स हैं, ओनली ग्रे ब्लू ब्लैक एंड व्हाइट है। 4 लेवल्स देखिए, ग्रे सेट्स इंक्रीज हो गए 4 लेवल्स में, 8 लेवल्स में और ग्रे सेट्स इंक्रीज हो गए, और 16 लेवल्स में उससे भी ज्यादा हो गए। तो आप ऑब्जेक्ट्स को और अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं और डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं इन ए ग्रे स्केल पिक्चर। ठीक है,
सो पैनक्रोमेटिक कैमरा में आप देखते हैं जो पैन इमेजेज होती हैं वो ग्रे स्केल में होती हैं, जो हाई रिजोल्यूशन इमेजेज हैं उनका बिट भी बहुत ज्यादा होता है। नाउ ऑब्जर्वेशंस टू एप्लीकेशन, सैटेलाइट इमेज को क्या करते हैं, हम कैसे करते हैं, देखिए आप सैटेलाइट मेजरमेंट करते हैं पहले तो, फिर हम उसको डेटा प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं, जो भी हम सैटेलाइट हमारे पिक्चर को लेती है उसको हम डेटा प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं और फिर उसका एनवायरमेंटल एप्लीकेशन करते हैं। सो सैटेलाइट इमेजेज हमें बहुत तरह की चीज़ों को बहुत इजी वे में बता देती है जो हम वहाँ पे फिजिकली जाके उसको रीड नहीं कर सकते हैं। एक केस मैं दे रहा हूँ आपको अपने स्टडी एरिया का, आई एम वर्किंग इन द माउंटेन, ठीक है ना, वहाँ पे हम ग्लेशियर लेक के बारे में स्टडी करते हैं, कहाँ कहाँ पे ग्लेशियर में लेक डेवलप हुए हुए हैं और वो लेक ऐसे जगह पे हैं अराउंड 6,000-7,000 मीटर की हाइट पे हैं जहाँ मैं फिजिकली नहीं जा सकता हूँ, कोई भी फिजिकली वहाँ जा नहीं पाया है अभी तक, लेकिन वो लेक वहाँ पे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे हम कैसे मैपिंग करेंगे, तो उसके मैपिंग के लिए हमें सैटेलाइट सबसे बढ़िया सोर्स है कि हम सैटेलाइट पिक्चर, हाई रिजोल्यूशन सैटेलाइट पिक्चर को यूज करके हम मैप कर पाते हैं कि ये ग्लेशियर है और इस ग्लेशियर के पास ये लेक डेवलप हो रहा है और धीरे धीरे ये लेक बढ़ रहा है या जो भी है। फ्लड मैपिंग, आप देखिए फ्लड मैपिंग में आप कितना हेल्प होता है, बिफोर द फ्लड एंड आफ्टर द फ्लड, सो आप इसको सैटेलाइट पिक्चर से आप इजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि पिछले साल कितना फ्लड आया था और अभी इस साल कितना आएगा और कितने दूर के लोगों को आप रिहैबिलिटेट करने की जरूरत है या वी हैव टू सेंड द अलार्म टू द पीपल दैट दे शुड गो अवे फ्रॉम दिस लो लाइंग एरियाज। सो फ्लड मैपिंग में हेल्प होता है। अभी आपके पास साइक्लोन यास आया था, देखिए IRS ने मैपिंग किया हुआ है साइक्लोन यास का, द फर्स्ट पिक्चर इज बिफोर द साइक्लोन एंड सेकेंड पिक्चर यू कैन सी हियर द ऑल ब्लैक पैचेज आर बेसिकली द फ्लडेड लैंड। जितने भी ये ब्लैक पैचेज आपको दिख रहे हैं इसमें, ये जितने ब्लैक पैचेज हैं ये सब फ्लडेड हैं, यहाँ पे आप देखिए सब व्हाइट पैचेज हैं, कहीं फ्लडिंग नहीं है। सो बिफोर द इवेंट यहाँ देखिए एंड ड्यूरिंग द इवेंट हाउ द फ्लडेड, द होल एरिया हैज बीन फ्लडेड, सो यू कैन इजिली आइडेंटिफाई लुकिंग द सैटेलाइट पिक्चर लाइक दिस स्नो कवर। दिस इज माई स्टडी, आई डिड दिस स्टडी इन माई PhD वर्क, स्नो कवर कैसे डिक्लाइन हो रहा है। 1989 में हिमाचल में इतना स्नो कवर था और अभी देखिए 2011 में कितना हो गया। अब केवल इजी वे में, अब मैं पूरे एरिया को मेजर तो फिजिकली जाके कर नहीं सकता हूँ, इट इज पॉसिबल टू मेजर द होल हिमाचल डूइंग द सर्वे ऑफ द होल ग्लेशिएटेड एरिया और स्नो कवर एरिया, इट्स इम्पॉसिबल बाय ए रिसर्चर, बट थ्रू विद द हेल्प ऑफ दिस सैटेलाइट इमेज यू कैन डू इजिली। जस्ट लाइक दिस वन we can have the Arctic sea ice coverage, where in 1984 you see the coverage of the Arctic sea, whole area was basically the covered with the snow or ice, big ice, but you see in 2012 the whole patches has diminished, they have already melted down. So the looking only the two picture even, not doing any type of analysis, only looking the two satellite picture you can identify easily what is happening, and these are the signs and signals which is showing that the climate change is happening and the climate change is real now. So through this satellite images you can easily identify in day-to-day activity a number of things, like here also the Arctic sea, you can see here how the healthy the whole glacier in September 1984. But in September 2016, you see, the whole area has vanished. The melting has taken out the whole patches of the big glacier. Likewise, you see here, before this was the condition, and after a glacier lake has come up, whole this melting has taken place here. This area also. The calving out of the front has taken place in this glacier 79. Likewise, there is a creation of lake. The same lake here, the whole area was filled with the glacier, but now see here, the whole area has been converted into a big lake. Again, the same condition here. The whole area has been converted into a big glacier lake.
Here, see, Greenland, in 2014, hardly there is a lake on the ice. But in 2016, June, the same month, a number of lakes has come up on the surface of the glacier. In New Zealand, there was no any glacier lakes in this area. But now, see, how many glacier lakes? 1990 to 2070. How many years? Around 17 to 18 years. And the whole system is changing very fast. So you can, looking into the satellite picture, you can easily identify which type of thing is happening. So see the vanishing of the glaciers in National Park of Montana. Imdia Glacier Lake in Himalaya. Earlier, this was a very slow, and the whole, this region, you just consider, 1 minute. This portion, this was debris covered glacier. The whole area was debris covered glacier. Are you getting my point? Yes, sir. Yes, sir. In 1956, now in 2007, this whole area has been converted into a glacier lake. And this lake has also become a big, large one. And now there is chances that these two glacial lakes will coils merge together and will become a big glacial lake, threat to the mountain people. If there will be a lake outburst, huge volume of water will come to the valley area and there will be a tsunami in the mountain, flood. And hardly they have the knowledge because nobody visit this area. It's unapproachable land. Only a remote sensing has the capacity to give us the picture, and through that we can analyze these things. So many glaciers and the glacier lake things has taken place. This is my study, a Gipangat glacier in Lahaul and Spiti, Himachal, Himalaya. See here in 1976, only a very small lakes has been identified. In 1989, 2000, 2008, 2015 and 2019, the recent one. This is the size of the glacier lake. And this is one of the dangerous glacier lake, which maybe the future, it can be a GLOF, glacier lake outburst flood into the future. So through satellite image, collecting different type of satellite images, temporal images, we can monitor these type of lakes, any type of things, where the forest fire is happening, where the landslides, land cover change is taking place. So here land use, land cover. The whole India has been mapped through satellite images. Taking here, see, this is the Lucknow area from my study. In 1990, see how the Lucknow looks like. This is the thermal map, temperature, land surface temperature. Kaisa hai, kahan pe hai, jahan pe reddish hai, jada, wahan temperature jada hai Lucknow mein. Aur jahan pe green hai, wahan pe ya to forest hai ya water body hai. Ye river hai, water bodies hai. Ab aap dekhiye kaise 1990s mein kitna greenery tha. यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ भी देख सकते हैं ग्रीनरी है इधर, but 2010 में all vanished, 2017 में some greeneries because of the plantation आया है, ठीक है, but in the core areas आप अगर देखें तो हमारा heat island phenomena बढ़ा है, thermal mapping, thermal temperature है earth surface का, वो increase हुआ है certain part में, बहुत तेजी से, ठीक है, so all this you can do by satellite image and drought assessment. Easily you can do the drought assessment by using satellite. This is from the ISRO, one of the proper soil moisture index derived from water balance methodology. Ye ek study report hai. Wahan se, I have taken for you. And disaster studies. So you have the land and ocean observing satellites. We have disaster monitoring satellite. We have data relay satellite. We have positioning satellite, advanced communication satellite, global change monitoring satellite. All together help in disaster monitoring solutions. So different type of disaster and monitoring, there are agencies, they get the data sets, they evaluate the data, they send back to the government officials take the decision on the basis of the data in real time or near real time basis and try to avoid the losses due to disaster. So remote sensing helps a lot in this. So near real time flood monitoring mapping, ISRO does these things on their portal. Thank you very much. If you have any question related with this remote sensing part,
यू कैन आस्क मी. सर आई हैव वन क्वेश्चन. यस प्लीज. सर जिस तरीके से हम एनवायरमेंटल चेंजेस को देख रहे हैं इतने सालों से, क्या आपको लगता है कि पेरिस एग्रीमेंट जैसी डील्स जो हैं वो इसको टैकल करने में हेल्प करेंगे आने वाले सालों में? इफ ऑल द पार्टीज दोज आर सिग्नेचरी ऑफ दैट पेरिस एग्रीमेंट एंड द बिग प्लेयर्स दोज आर इन्फ्लुएंसिंग द लैंडस्केप, लार्ज लैंडस्केप लाइक बिग कंट्रीज लाइक चाइना, यूएसए, इंडिया, ब्राजील और सम अदर कंट्रीज, दोज आर हैविंग good size and good amount of contribution in all these things. If they comply with this Paris Agreement and they will come out with their real implementing the policies, whatever is there, then definitely we can, but we have to come out with this following the strict policy and all, because you have to go for carbon reduction of the carbon emission and all, which is very challenging nowadays, because developing country has to develop themselves. Developed countries are already developed. They cannot compromise with their living standard, lifestyle. They cannot compromise with the cut of electricity into their city and all. And developing countries are trying to match with their pace, as the developed has already got that pace. Developing countries are matching themselves. But there is a clash, there is a ideological difference, there is some politics and all. And if the global community, if they will seriously sit together and decide to cut down the emission and all, definitely we can revert back the curve. But there is a time lag. Any decision, any implication is going to have some time lag. Abhi jo hum cheeze plant karenge, abhi jo cheeze karenge, uska maybe 100 years, after 100 years, we will see the result. Theek hai? जो अभी हम रिजल्ट देख रहे हैं वो बिफोर 1600 में जो हमने चेंजेस किए हैं लैंडस्केप में, 1800 में जो चेंजेस किए हैं उसका रिपरकेशन अभी है, बिकॉज द सिस्टम द नेचुरल सिस्टम वर्क्स लाइक दैट दैट देयर इज अ टाइम लैग. ओके यस सर, थैंक यू सर. वी आर ओपन फॉर द क्वेश्चंस. एनीबॉडी वांट टू आस्क? So, yes, please. No question? So, I will start my second lecture in 10 minutes, and in between, I can ask the संजय सुहानी सर टू. हाँ सर जी, प्रोफेसर संजय सर, आप सर आप बच्चों से इंटरेक्शन करना चाहें तो. सो इट इज नाउ 10:11:05, सो अराउंड 11:15 आई विल स्टार्ट माय सेकंड. जी सर. ओके सर प्लीज. मैं डॉक्टर पंकज सर का बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने बहुत ही सरल और सहज ढंग से हमारे बच्चों के लिए जो रिमोट सेंसिंग के बारे में बताया. तो मैं बच्चों से यही अनुरोध करूंगा कि अपना करियर फील्ड में बना सकते हैं, इससे उनको एक अच्छा जॉब मिल सके. और ये एक ज्योग्राफी की स्पेशल फील्ड है, इसमें चाहे तो अपना पहले बच्चों ने बनाया भी है करियर, और इसके लिए हैदराबाद में और जाकर अपना इनके कोर्स चलते हैं तो उसमें अपना करियर डेवलप कर सकते हैं. और बहुत ही सरल ढंग से जो सर ने बताया, हमको ब्रीफ किया है इस फील्ड के बारे में, तो उसको आने वाले सब पीजी और एक इसका पेपर ही है रिमोट सेंसिंग का, तो उसके माध्यम से अभी से बच्चे अपने इस ओर ध्यान आकर्षित करें. और आज मुझे जो सत्यम सम्राट आचार्य ने यहाँ बुलाया है उसके लिए मैं बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा व्यस्त हूँ, कॉलेज में ओपन बुक एग्जामिनेशन के कारण थोड़ा व्यस्तता है. तो मैं सत्यम का और आदरणीय रेखा आचार्य मैडम का आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने शॉर्ट नोटिस को मुझे आमंत्रित किया. और मैं निश्चित ही
मेबी एल यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ सोशल साइंस के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करता हूँ, और जब भी भविष्य में मौका लगेगा तो मैं रूबरू आपसे मिलने का प्रयास करूँगा सभी बच्चों से, और आदरणीय पंकज सर का मैं आभार व्यक्त करता हूँ, उन्होंने बहुत ही अच्छे ढंग से हमारे बच्चों को बताया, और मैं कोशिश करूंगा कि कभी भी रेखाचार्य मैडम के माध्यम से कि डॉक्टर पंकज सर को अपन देवी हल्ला यूनिवर्सिटी में कभी 2 या 3 दिन की वर्कशॉप रिमोट सेंसिंग पर कर सकें विषय पर, तो इससे बच्चों को और भी जब आमने सामने इंटरेक्शन होगा तो निश्चित ही वो अपने कैरियर के लिए इस सब्जेक्ट को आप कर सकते हैं। सत्यम जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे शॉर्ट नोटिस पर एक दिन पहले थोड़ा सा बता दिया करो, ठीक है, तो मैं बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि आपने मुझे बुलाया, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद आपके सर, ओके ओके सर, धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच सर स्वानी सर फॉर इनकरेजिंग द स्टूडेंट्स, एंड आई एम 100% एग्री विथ यू दैट दिस इज one emerging field in undergraduate, they can develop their interest into the remote sensing and GIS, and they can build their career research community or country in the field of remote sensing and GIS. We have the best facility here in India. We have the NRSC. And under the NRSC, we have the IIRS, Indian Institute of Remote Sensing in Dehradun. So you have all the year, they go for having some or the other online and offline training courses. So you can join that training program in IIRS, and you can get to know in great detail about the remote sensing and the new development which is taking place in the remote sensing DIS. So one of one, we have our own satellite system, we have our own data products, we have our own research domain, R&D division of remote sensing and GIS. So we are very excellent in this domain, and it is proud for us that we are part to the any developed country. We are doing more advanced and excellent work than few of the developed country in this remote sensing and GIS domain. Our scientists are regularly and very effectively working in this domain. Okay, so you can go for opting this remote sensing and GIS, and there are nowadays large number of companies, private companies are there in India. Those are offering jobs to the trained people in the field of remote sensing and GIS, like we have the ISRI, ROLTA, we have RMSI, and so many. These are the few big names, but there are so many other countries. Reliance also, Reliance Communication, Reliance, the three wings of the Reliance, they recruit the remote sensing and GIS expert into their organization, and they give handsome salary. So you can develop this as a career option. And whenever you feel so that there is a need of my service for your university student, I am always ready to do. It is my job, and I love to do this. Thank you. Okay, sir. Thank you. So next session, GIS for. Yes. Okay, now I am going to share my screen for the second lecture. Is this visible to all of you? Yes, sir. So yes, the title is the Geographical Information System Definition, Development and Applications. And once again, I'm thankful to the School of Social Sciences, Devi Ahilya Vishwavidyalaya Indore, for giving me opportunity to deliver the talk. This is my second lecture. So what do you mean by the GIS? What is it? No easy answer anymore, but we try to summarize GIS through these three words, the geographic information system. So information about the places on the earth's surface. So if you are trying to, because in geography,
what we do, we study the earth surface. So any information about the earth surface is the information related with the spatial aspect और स्थानिक चीजों के बारे में जो अर्थ सरफेस पे है उसके बारे में जो जानना है वो उसके बारे में हमको इंफॉर्मेशन लेना है. उसके अलावा नॉलेज अबाउट व्हाट इज वेयर एंड व्हेन, कौन सी चीजें कहाँ पे हैं कैसे हैं. बट यू हैव टू आल्सो सी द टेम्पोरल फ्रेमवर्क. इसीलिए ज्योग्राफी जब हम पढ़ते हैं तो ज्योग्राफी में हम देखते हैं कि हम केवल स्थानिक चीजों का ही अध्ययन नहीं करते हैं, हम उसमें एक सामयिक डायमेंशन और सामयिक जो उसकी उसको भी हम उसमें यूज करते हैं. यानी स्थानिक तो देखते ही हैं बस समय के अनुसार उस स्थान में कैसे चेंजेज आ रहे हैं उसको भी हम देखते हैं और कहाँ पे कैसे चेंजेज आ रहे हैं उसको भी हम देखते हैं. तो इसलिए नॉलेज अबाउट व्हाट इज वेयर एंड व्हेन एंड वी डोंट हैव टू फॉरगेट अबाउट द टाइम. सो द ज्योग्राफिक और जियोस्पेशियल is synonymous, so sometimes we use the geospatial and sometimes we use the geography. It is a spatial science because geography is the study of our surface in relation to man and environment in a particular setup. Geography is the study of physical and cultural elements also, a study of aerial differentiation and their location also, a study of collection, analysis, synthesis, interpretation and distribution of a spatial and non-spatial data or facts for the solution of the problems. And these are the things which we do in a spatial science. यही चीजें हम करते हैं, अर्थ सर्फेस का स्टडी करते हैं, उसके ऊपर जो भी फिजिकल और कल्चरल कंपोनेंट्स हैं उसको पढ़ते हैं, एरियल डिफ्रेंसिएशन को देखते हैं कि कहाँ कैसे एक एरिया दूसरे एरिया से कैसे डिफ्रेंसिएटेड है और उसका लोकेशन क्या है, स्थानिक उसका जो फैलाव है वो कैसा है, और फिर हम जो चीजें हैं जो डेटा है उसका कलेक्शन करके उसको हम एनालिसिस करते हैं, सिंथेसिस करते हैं, उसका इंटरप्रिटेशन करते हैं, नॉन स्पेशियल स्पेशियल दोनों टाइप के डेटा को, स्पेशियल डेटा के साथ नॉन स्पेशियल डेटा को लिंक करके. ओके, सो ऑलमोस्ट एवरीथिंग जो भी अर्थ सरफेस पे होता है वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड होता है, इसीलिए उसको हम बोलते हैं स्पेशियल. ठीक है ना, सो ऑलमोस्ट एवरीथिंग हैपेंस समवेयर ऑन द अर्थ विच इज वेरी डायनेमिक एंड मोस्ट केसेस नोइंग वेयर सम थिंग्स हैपन इज क्रिटिकली इंपॉर्टेंट. जब डायनेमिक शब्द यहाँ पे आ जाता है ना तो यही हमारा टेम्पोरल एस्पेक्ट्स को बताता है कि जो हमारा स्थानिक जो सरफेस है जो अर्थ सरफेस है उस पे चीजें डायनेमिक हैं. डायनेमिक मतलब समय के अनुसार चेंज हो जाती हैं, तुरंत चेंज हो जाती हैं. जैसे आप देखिए एक एग्जांपल है साइक्लोन, साइक्लोन मूव करता है और वो एक घंटे में उसका मूवमेंट पाथ सब कुछ चेंज हो जाता है. तो हमें केवल स्थानिक नहीं देखना है कि कहाँ से कहाँ जा रहा है ये नहीं देखना है, बल्कि हमें इसमें एक टेम्पोरल डायमेंशन भी ऐड करना है और उसमें ये जानने की प्रयास करनी है कि जो उसका मूवमेंट है वो पर किलो कितने टाइम में कहां से कहां गया, इसका मतलब बीच में कितना समय उसको लगा उसको मूव करने में, इसका मतलब पर आवर उसका मूवमेंट क्या है, कितना किलोमीटर के स्पीड से वो मूव हो रहा है और कैसे उसके नेचर में चेंजेज आ रहे हैं. तो एक हमारा स्पेशियल कंपोनेंट तो है ही, उसके साथ साथ हमारा टेम्पोरल कंपोनेंट भी एडेड है. समझ में आ रहा है, वो चीजों से मिलके बना है ज्योग्राफिक रेफरेंस प्लस इंफॉर्मेशन सिस्टम GIS. ज्योग्राफिक रेफरेंस क्या होता है, जब हम किसी भी डेटा को डेटा सेट्स को जो भी हमारा इमेजेज हैं या मैप हैं उसको जब हम कोऑर्डिनेट दे देते हैं उसका लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के को दे के उसको जियो रेफरेंस कर देते हैं. आपने सुना होगा जियो रेफरेंस, आइडिया है सबको जियो रेफरेंस क्या होता है, आइडिया है नहीं आइडिया है. No, जब आप GIS पे काम करते हैं तो सबसे पहला जो काम होता है वो होता है कि आपको आपका जो इमेज है या आपका जो स्कैन मैप है उसको आपको जियो रेफरेंसिंग करना होता है. जियो रेफरेंसिंग करने का मतलब है कि उसको हमें कोऑर्डिनेट देना होता है. ठीक है ना, जैसे आपका घर है, आपके घर के चार कोऑर्डिनेट्स है ना, चार कोने हैं. ठीक है ना, जब हम चारों कोने को मेजर कर लेते हैं और मेजर करने के बाद हम बता देते हैं कि नॉर्थ है ये, साउथ है ये, ईस्ट है और वेस्ट है, हमारा घर जो है इतने से इतने मीटर के बीच ही बसा हुआ है, तो अगर हम उसके अंदर जो मेजरमेंट करेंगे वो हमारा एक्यूरेट होगा ना, क्योंकि हमने उसका स्केल फिक्स कर दिया है. तो उसी तरह से जो जियो रेफरेंसिंग है, जो हमारा मैप है उसका स्केल फिक्स करना हुआ जियो रेफरेंसिंग करना, हमने उसका स्केल फिक्स कर दिया कि ये चार कोऑर्डिनेट हैं, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड हैं और इसी के बीच हमारा ये इमेज है, तो जो कैलकुलेशन हम करेंगे
वो हमारा कैलकुलेशन एक्यूरेट होगा, जो भी हमारा उसमें ऑब्जेक्ट है उसका एरिया, उसका लेंथ, उसका जो डायरेक्शन, वो सब हमारा एक्यूरेट होगा और हम उसको नॉर्थ के तरफ अलाइन कर देते हैं, क्योंकि हमारा नॉर्थ साउथ अलाइनमेंट होता है ऑब्जेक्ट का ऑन अर्थ सरफेस। समझ में आया? Yes, sir. आपके घर के चार कोने हैं ना, चारों कोने पे आप मार्क कर दीजिए पिलर एक एक, और वहां बता दीजिए ये नॉर्थ है, यहाँ से हमने शुरू किया, एक मीटर से दस मीटर तक इधर गया, दस मीटर से पंद्रह मीटर इधर गया, ऐसे करके आप करते हैं ना, और फिर आपको एक पूरी की पूरी चौहद्दी मिल जाती है और उसके अंदर आप जो भी काम करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे, वो जो आते हैं लोग वर्कर काम करने के लिए, उनको पता चल जाता है ना, इस घर का, इस रूम का इतना साइज है, ये यहाँ से सीढ़ी जाएगा, स्टेयर्स जाएगा, ये यहाँ पे ये बनेगा, ये पूजा घर है, वो सब चीज आप लोकेट कर पाते हैं, उसका एक बिट्स और उसका सब कुछ एग्जैक्ट आपको पता चल जाता है। उसी तरह से क्योंकि अर्थ पे, ग्लोब पे, ग्लोब का एक कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ठीक है ना, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड का जाल है पूरे अर्थ पे फैला हुआ है ग्लोब पे, और उसी जाल में, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के जाल में आपका एरिया और आपका जो इमेज है जिसपे आप करना चाहते हैं काम या मैप है, वो उस लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के जाल में कहाँ बैठता है, उसी को बैठाना है लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के थ्रू, जिसको हम जियो रेफरेंसिंग करते हैं सिंपल लैंग्वेज में, और उसी के थ्रू हम जैसे ही जियो रेफरेंसिंग कर देते हैं मैप का स्केल आ जाता है। स्केल आने का मतलब है कि आप उस पर जो भी काम करेंगे, वो सारे जो भी काम आप उस पर करेंगे, उसका आपको उसका एरिया, उसका लेंथ, उसका डायरेक्शन, ये सब आपको पता चल जाएगा और उसी के बेसिस पे आप कैलकुलेशन करेंगे चीजों का, ठीक है। तो ये हो गया ज्योग्राफिक रेफरेंस, यानी बिना रेफरेंसिंग के, बिना कोऑर्डिनेट दिए कोई चीज ज्योग्राफी नहीं है जीआईएस में। तो सबसे पहले हम जो स्कैन इमेज लेके आते हैं सॉफ्टवेयर में, उसको हम जियो रेफरेंसिंग करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन सिस्टम है वो, जो चीज हम जियो रेफरेंसिंग करते हैं, मान लीजिए मैंने हिमाचल प्रदेश का जियो रेफरेंसिंग किया इमेज का, अब हिमाचल प्रदेश का इमेज केवल जियो रेफरेंसिंग हुआ, उसके साथ हिमाचल प्रदेश का डेटा सेट ऐड करेंगे, इसका नाम क्या है, एरिया कितना है, कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं, कितने सब डिवीजन है, कितना पॉपुलेशन है सब डिवीजन वाइज, कितने मेल हैं, कितने फीमेल हैं, पूरे सेंसस के डेटा को आप उसके साथ ऐड कर दीजिए, वो आपका एट्रीब्यूट डेटा हुआ। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ना एट्रीब्यूट, ये एट्रीब्यूट डेटा हुआ। एट्रीब्यूट डेटा मतलब जो स्पेशियल डेटा है, मान लीजिए ये हमारा एरिया है, इसके साथ जो भी हम इसका डिस्क्रिप्शन जो भी हम ऐड कर रहे हैं इसके साथ, वो सब हमारा एट्रीब्यूट डेटा हो गया, ठीक है। तो इसको हम इंफॉर्मेशन साइंस बोलते हैं और इसी इंफॉर्मेशन को हमको मैनेज करना होता है सॉफ्टवेयर के द्वारा, ठीक है। तो हम जो भी हमारा स्पेशियल कंपोनेंट हुआ, ये हमारा स्पेशियल कंपोनेंट हो गया, इसके साथ हम नॉन स्पेशियल डेटा यानी एट्रीब्यूट डेटा को मर्ज कर दिए, तो ये दोनों मिलके हमारा हो गया क्या, जीआईएस, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम। समझ में आ गया? यस सर। जैसे मैं यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे खड़ा हूं, मेरा एक लोकेशन है अर्थ पे, इस लोकेशन पे हमको अगर आप जैसे आप देखते हैं ओला उबर वगैरह यूज करते हैं, ओला वाले का आपका आपको गाड़ी पता चल जाती है कि यहाँ पे है, वो उसका स्पेशियल लोकेशन हुआ, लेकिन उस ओला वाले के साथ उबर का नाम क्या है, उसका एज क्या है, किस कंपनी का है, कितना उसने राइड कंप्लीट किया है, कितना सेफ है वो, कितनी उसकी रेटिंग है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है ना उसके साथ, वो सब अटैच होती है। जैसे ही उस पे क्लिक करते हैं हम उस कार के ऑब्जेक्ट पे, वैसे ही उसके साथ उसका पूरा डिटेल ओपन हो जाता है। तो ये क्या हुआ, एट्रीब्यूट हुआ, जो स्पेशियल हमारा ओला उबर की कार है वो स्पेशियल हुआ, उसका हमें लैटिट्यूड लैंगिट्यूड पता है, उसके साथ जो हमारा जो एट्रीब्यूट डेटा हुआ, उसके साथ जो एंसिलरी डेटा हुआ, उसके साथ जो उसका डिस्क्रिप्शन हुआ, वो हमारा एट्रीब्यूट डेटा हुआ। जब दोनों को हम मर्ज कर देते हैं एक सिस्टम में, वो जीआईएस होता है, वही हमारा एक सॉफ्टवेयर होता है जो इन दोनों को हैंडल करता है, स्पेशियल डेटा को भी हैंडल करता है और रिमोट सेंसिंग एट्रीब्यूट डेटा को भी हैंडल करता है। समझ में आया? यस सर। यस सर।
सो जीआईएस सिस्टम साइंस एंड स्टडीज क्या है ये, क्या हम करेंगे इसमें? जीआईएस देखिए तीनों चीज है, जीआईएस सिस्टम भी है, सिस्टम इसलिए है कि एक टेक्नोलॉजी है, सिस्टम इसलिए है कि एक सेट प्रोसीजर है काम करने का। जैसे हम कंप्यूटर में आप कोई भी काम करते हैं तो एक सेट प्रोसीजर होता है ना, आप कोई कमांड डालते हैं, कमांड लिखते हैं, या कोई चीज करने के लिए पेंट एंड ब्रश है उसमें आप कुछ लिखते हैं, उसके बाद सेव करते हैं, आउटपुट होता है, ठीक है। या सिंपल आप वर्ड डॉक्यूमेंट में कुछ लिखते हैं उसको सेव करते हैं, एक प्रोसीजर है। उसी तरह से जीआईएस भी एक प्रोसीजर है, इसमें कुछ इमेज को स्कैन करते हैं या मैप करते हैं, उसको हम अपने सॉफ्टवेयर में लाते हैं, जियो रेफरेंसिंग करते हैं, उसके बाद उस पर कुछ एनालिसिस करते हैं, एनालिसिस करने के बाद आउटपुट बनाते हैं, लेयर बनाते हैं और उसको फिर हम प्रिंट करते हैं। तो ये एक पूरा सेट प्रोसीजर है जिसमें इनपुट है, एनालिसिस है और आउटपुट है, इसलिए इसको हम सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। इसको साइंस भी बोलते हैं क्योंकि ये कई सारे अदर डिसिप्लिन के कंसेप्ट्स को और थियोरीज को एक साथ लेके ये डेवलप हुआ है। केवल जीआईएस ही नहीं है इसमें, इसमें मैथमेटिकल मॉडलिंग होती है, इसमें फिजिक्स के मॉडल्स काम आते हैं, इसमें हम ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के सब्जेक्ट्स और उसके ब्रांचेज को यूज करते हैं, उसके इंफॉर्मेशन को यूज करते हैं, वेब साइंस को यूज करते हैं, इसमें हम कैड जिसको बोलते हैं उसको हम यूज करते हैं, ठीक है ना, मैपिंग को यूज करते हैं, ज्योग्राफी के कार्टोग्राफी के टेक्निक्स को यूज करते हैं। इस तरह से बहुत सारे ब्रांचेज जो डिसिप्लिन है उनको, उनके कॉन्सेप्ट्स को और उनके थियोरीज को यूज करके हम एक जीआईएस डोमेन बनाते हैं, इसलिए ये एक बहुत बड़ा साइंस है, ठीक है ना। और साइंस इसलिए भी है कि जो चीजें हम इसमें आउटपुट निकालते हैं वो हमारे सोसाइटी में यूज होती है डिसीजन मेकिंग में। जब तक हम किसी चीज को डिसीजन मेकिंग में यूज नहीं करते हैं अपने आउटपुट को, उसको साइंस के डोमेन में नहीं रखा जाता है। तो हम सोसाइटल यूज है हमारा जो भी आउटपुट है, इसलिए इसको हम साइंस भी बोलते हैं। और स्टडीज क्यों है? क्योंकि हम सोसाइटल कंपोनेंट को इसमें स्टडी करते हैं, सोसाइटी से इसको इंटर रिलेट करते हैं। कैसे इंटर रिलेट करते हैं? हम डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए काम करते हैं, जब हम डिजास्टर मैनेजमेंट में डिसीजन लेते हैं रिमोट सेंसिंग जीआईएस के थ्रू, स्पेशियल डिसीजन सपोर्ट के थ्रू, तो हम उसको इम्प्लीमेंट करते हैं, उससे सोसाइटी को फायदा होता है, पॉलिसीज इम्प्लीमेंट करते हैं उससे सोसाइटीज को बेनिफिट होती है, हम लॉस को मिनिमाइज करते हैं, ठीक है ना, ह्यूमन लॉस को मिनिमाइज करते हैं, इसलिए वो सोसाइटल है, सोसाइटल उसका कॉन्टेक्स्ट है। माइग्रेशन का स्टडीज करते हैं, बहुत सारी चीजों का स्टडी करते हैं जिसका डायरेक्ट इम्प्लीकेशन सोसाइटी से है, इसलिए जीआईएस तीनों है, इट इज थ्री एस, सिस्टम साइंस एंड स्टडीज। ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया। ये जियो इन्फॉर्मेटिक्स एंड जीआईएस क्या है? जियो इन्फॉर्मेटिक्स एक ब्रांच है, इट्स अ बिगर वन, इंटीग्रेटिंग द ऑल कंपोनेंट्स, बेसिकली द एप्लीकेशन डेवलपमेंट ऑफ द जीआईएस, कैप्चरिंग एंड प्रोसेसिंग ऑफ स्पेशियल डेटा, थ्योरेटिकल फाउंडेशन एंड फॉर्मल, देन एप्लीकेशन एंड सपोर्ट लाइक लीगल साइंस एंड ऑल। सो अगर लीगल सर्वेइंग सबको ऐड कर दिया जाए इसमें तो इसको हम जियो इन्फॉर्मेटिक्स करते हैं, और ये एक बड़ा ब्रांच है जियो इन्फॉर्मेटिक्स। आप इसमें पीजी और पीजी डिप्लोमा और एमएससी वगैरह आप कर सकते हैं, जिसमें जीआईएस इज आल्सो ए मेजर कंपोनेंट। सो जियो इन्फॉर्मेटिक्स हैज बीन डिस्क्राइब्ड एज द साइंस एंड टेक्नोलॉजी डीलिंग विद द स्ट्रक्चर एंड कैरेक्टर ऑफ स्पेशियल इंफॉर्मेशन, इट्स कैप्चर, इट्स क्लासिफिकेशन एंड क्वालिफिकेशन, एंड इट्स कवर स्टोरेज प्रोसेस पोर्टल एंड डिसमिनेशन इंक्लूडिंग द इंफ्रास्ट्रक्चर नेसेसरी टू सिक्योर ऑप्टिमल यूज ऑफ दिस इंफॉर्मेशन। ओके, सो ये एक बहुत बड़ा डोमेन है जीआईएस एंड जियो इन्फॉर्मेटिक, जिसमें कई सारे सब डोमेन यूज होते हैं और हम उसको एक जियो इन्फॉर्मेटिक्स के फ्रेमवर्क में रखते हैं। इंफॉर्मेशन सिस्टम क्या है? इट इज एन ऑर्गेनाइज सेट ऑफ प्रोसीजर, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ये एक सेट ऑफ प्रोसीजर है जिसमें ह्यूमन रिसोर्सेज और मटेरियल रिसोर्सेज यूज होती हैं, किस लिए? टू गैदर, टू स्टोर, टू प्रोसेस एंड टू कम्युनिकेट। क्या गैदर करते हैं? इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं। स्टोर क्या करते हैं? इंफॉर्मेशन स्टोर करते हैं, रिट्राइव करते हैं, क्लासिफाई करते हैं, सब कुछ करते हैं एक इंफॉर्मेशन सिस्टम के तहत जो हमारा जीआईएस के सॉफ्टवेयर में है, उसको प्रोसेस करते हैं, जैसी हमें रिक्वायरमेंट होती है उसको हम प्रोसेस करते हैं, और उसके बाद जो हम डिसीजन लेते हैं उसको हम कम्युनिकेट करते हैं पब्लिक डोमेन में। सो इंफॉर्मेशन इज नीडेड बाई मेनी इंडिविजुअल्स ऑर्गेनाइजेशन टू मैनेज इट ऑपरेशनल एंड गवर्नमेंट एक्टिविटीज। So nowadays, district administration are using GIS to take the decision.
अभी आप उत्तराखंड में जाके देखिए, उत्तराखंड के हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक डिस्ट्रिक्ट जीआईएस सेल बना हुआ है. दे यूज दिस इंफॉर्मेशन, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यूज दिस इंफॉर्मेशन एट द टाइम ऑफ डिजास्टर, एट द टाइम ऑफ इलेक्शन, एट द टाइम ऑफ एनी टाइप ऑफ क्राइम एंड ऑल टू मैप टू टेक द डिसीजन. ओके, सो वी हैव द पैकेजेज ऑल्सो अवेलेबल इन द जीआईएस, लाइक इलेक्शन जीआईएस, पुलिस जीआईएस, इलेक्ट्रल जीआईएस, वी हैव disaster and mitigation GIS. So different type of packages are also available for a specialized nature of work. So geographic information system is an interdisciplinary field of knowledge comprising geography, digital cartography, computer science, mathematics, image processing, pattern recognition, digital photogrammetry, and remote sensing. In another sense, GIS is an information processing system which is an embodiment of information pertaining to object on, above, and under the earth surface. We have three type of things. One is the data, another is information, and the knowledge. So we generally collect the data and try to come out with the information. जब data को हम sort out करते हैं, classify करते हैं, अपने अनुसार उसमें से, जैसे census का data है, उसमें से अपने अनुसार चीजों को निकालते हैं, तो वह हमारा information होता है. पूरा census का data हमारे लिए useful नहीं है. उसमें से हम कुछ इंफॉर्मेशन जब उसको सॉर्ट आउट करके निकालते हैं चीजों को, तो वो हमारा इंफॉर्मेशन होता है. और जब हम इंफॉर्मेशन पे काम करते हैं, उसको स्टडी करते हैं चीजों को, तो उसमें से जो सामने चीज उभर के आती है, उससे हमें नॉलेज मिलता है. ठीक है, सो डेटा, इंफॉर्मेशन एंड नॉलेज ऑल आर इम्पोर्टेंट कंपोनेंट इन डिसीजन मेकिंग प्रोसेस इन जीआईएस. तो ये देखिए, तीन चार चीजें होती है जनरली. रियल वर्ल्ड सिचुएशन है, उसको हम जीआईएस में ले जाते हैं, कन्वर्ट करते हैं. जीआईएस में किसी भी चीज को ले जाने के लिए दो तरीके का होता है, दो मॉडल होते हैं, एक रास्टर मॉडल और वेक्टर मॉडल. रास्टर जीआईएस में हम क्या करते हैं कि जो सैटेलाइट इमेज है उसको हम डायरेक्टली यूज करते हैं, और वेक्टर में सैटेलाइट इमेजेस को हम कन्वर्ट करते हैं डिजिटाइज करके वेक्टर जीआईएस में, और फिर उसको हम उस पर हम एनालिसिस करते हैं, और एनालिसिस करने के बाद जो आउटपुट होता है वो यूजर डोमेन में सेंड करते हैं for interpretation and taking decision. So there are definitions. I'm going to escape this one. Hardly I have time. So definition, there are lots of definition, like on the basis of concept of database. So some people are saying that GIS is nothing. It is a database management system. Like ye computer system hai, jisme wo large volume of spatial and non-spatial data ko manage karte hain, aur usi ko फिर से उस पर ऑपरेशन चलाते हैं, उसको एनालिसिस करते हैं, और फिर आउटपुट जनरेट करते हैं. कुछ लोग बोलते हैं कि ये नहीं, ये डेटाबेस ही नहीं है, इट इज ए टेक्नोलॉजी, इट इज एन इंस्ट्रूमेंट एंड पावरफुल टेक्नोलॉजी ऑफ कलेक्टिंग, स्टोरिंग, रिट्राइविंग एट विल. जैसी हमारी इच्छा है उसके अनुसार हम कलेक्ट करते हैं चीजों को, स्टोर करते हैं, रिट्राइव करते हैं जरूरत के अनुसार, ट्रांसफॉर्मिंग एंड डिस्प्लेइंग लेआउट के फॉर्म में ट्रांसफॉर्म और डिस्प्ले करते हैं डेटा को फॉर द रियल वर्ल्ड, फ्रॉम द रियल वर्ल्ड. उसके बाद कुछ बोलते हैं, सिस्टम ऑफ कैप्चरिंग, स्टोरिंग, चेकिंग, मैनिपुलेटिंग, एनालाइजिंग एंड डिस्प्लेइंग डेटा विच आर स्पेशली रेफरेंस टू द अर्थ. यानी जियो रेफरेंस डेटा है, और उसको हम कैप्चर करते हैं, स्टोरिंग करते हैं, चेकिंग करते हैं, उसको सॉर्ट आउट करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं, एनालाइज करते हैं, और फिर डिस्प्ले करते हैं. तो एक तरह से ये टेक्नोलॉजी है. कुछ बोलते हैं कि नहीं, ये टेक्नोलॉजी नहीं, इससे बढ़ के है, केवल टेक्नोलॉजी और केवल डेटाबेस नहीं है, ये पूरा का पूरा एक ऑर्गेनाइजेशनल एस्पेक्ट इसमें सामने आता है. तो ये बोलते हैं कि ये पूरा का पूरा एक साइंस है. इट्स अ डिसीजन सपोर्ट सिस्टम इन्वॉल्विंग द इंटीग्रेशन ऑफ स्पेशली रेफरेंस डेटा इन प्रॉब्लम सॉल्विंग मैनर. तो ये इसको बड़े लेवल पे देख रहे हैं कि ये केवल मैप मेकिंग नहीं है कि आपने एक सॉफ्टवेयर लिया और उससे मैप बना दिया, बट ये एक बहुत बड़ा सेटअप है जिसमें कि बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन भी इन्वॉल्व है. मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम से लेकर डिसीजन मेकिंग सिस्टम तक के ऑर्गेनाइजेशन इन्वॉल्व है. ओके, सो कोवेन 1988 सजेस्ट दैट देयर आर फोर डिफरेंट वेज और अप्रोचेज ऑफ सेपरेटिंग जीआईएस फ्रॉम अदर इंफॉर्मेशन सिस्टम. हमारे पास बहुत सारे अदर डीबीएमएस हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, लेकिन उनसे ये कैसे अलग है जीआईएस? एक तो यह है कि ये प्रोसेस और फंक्शन ओरिएंटेड है, इसका एप्लीकेशन है, टूल बॉक्सेज है इसमें, और डेटाबेस अप्रोच है. ठीक है, so now an intelligent definition of GIS is a system of integrating computer based tools for end to end process like capture, storage, retrieval, analysis, display of data using location on the earth surface,
for interrelation in support of operations management, decision making and science. ये पूरा का पूरा एक holistic definition है. जितने पीछे के definitions थे उन सारी definitions को लेके एक पूरा का पूरा complete definition बनाया गया, जिसमें ये बात की गई कि एक computer based tool है, end to end process है, जिसमें हम डेटा को कैप्चर करते हैं, स्टोर करते हैं, रिट्राइव करते हैं, एनालिसिस करते हैं और डेटा डिस्प्ले करते हैं यूजिंग लोकेशन ऑन द अर्थ सरफेस फॉर इंटरप्रिटेशन इन सपोर्ट ऑफ ऑपरेशन मैनेजमेंट डिसीजन मेकिंग एंड साइंस. सो इट्स अ सेट ऑफ इंटीग्रेटेड टूल्स फॉर स्पेशियल एनालिसिस, जिसमें हम स्थानिक एनालिसिस करते हैं, अध्ययन करते हैं, इनकम पासेस टू इन प्रोसेसिंग ऑफ द डेटा, यूजेज एक्सप्लिट लोकेशन ऑन द अर्थ सर्फेस टू रिलेट डेटा. तो लोकेशनल एडवांटेज है, ठीक है, इसमें हम लोकेशन को देखते हैं. एम डेट डिसीजन सपोर्ट, और उसके बेसिस पे हम कोई डिसीजन सपोर्ट लेते हैं, डिसीजन के लिए यूज करते हैं. तो बेसिक कंपोनेंट्स तो जीआईएस के हैं, वो डेटा कलेक्शन है, डेटा स्टोरिंग है एंड प्रोसेसिंग है एंड आउटपुट प्रोडक्शन है. डेटा कलेक्शन में हम बहुत सारे डेटा कलेक्शन में डेटा कैप्चर आता है, और उसमें डेटा कैप्चर के लिए हम बहुत सारे टेक्निक्स यूज करते हैं, लाइक जीपीएस है और रिमोट सेंसिंग भी हमारा डेटा कैप्चर का एक सिस्टम है, और ग्राउंड सर्वे के थ्रू हम जाके कैप्चर करते हैं, उसके बाद हम स्टोर करते हैं, उस पर क्वेरी करते हैं, एनालाइज करते हैं और फिर आउटपुट को हम डिस्प्ले करते हैं. सो दीज आर सम ऑफ द कंपोनेंट्स ऑफ द जीआईएस एंड वी हैव द आपको आइडिया है ऑलरेडी, वी हैव कम्युनिकेटेड दिस वन, लाइक वी हैव अ कंप्यूटर सिस्टम एंड वी हैव ज्योग्राफी एंड कार्टोग्राफी रिलेटेड सिस्टम एंड वी हैव एप्लीकेशन डोमेन. सो कंप्यूटर साइंस और ज्योग्राफी दोनों मिलके और एप्लीकेशन डोमेन, ये तीनों मिल जाता है जहाँ पे, वो जीआईएस होता है, जहाँ ये कन्वर्ज करता है, ठीक है ना. क्योंकि अगर केवल आपके पास कंप्यूटर साइंस है और कार्टोग्राफी और ज्योग्राफी नहीं है, ज्योडेसी नहीं है, फोटोग्रामेट्री नहीं है, तो आप इनकम्प्लीट हैं. केवल आपके पास कार्टोग्राफी है लेकिन कंप्यूटर साइंस है और इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम है, विजुअलाइजेशन है, आप कंप्लीट नहीं है. आपके पास ये दोनों है, कंप्यूटर साइंस भी है, विजुअलाइजेशन बेस भी है और कार्टोग्राफी एंड जियोडेसी भी है, बट आपका इसका कोई एप्लीकेशन नहीं है, तो आपका यूजफुलनेस नहीं है, यानी साइंस नहीं है आप. तो तभी आप जीआईएस साइंस होते हैं और जीआईएस होते हैं, जब आप तीनों डोमेन को एक साथ लाते हैं, जहां ये तीनों एक साथ मर्ज होते हैं वो आपका जीआईएस होता है, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन साइंस. तीन व्यू है, मैंने पीछे भी आपको एक्सप्लेन कर दिया, आई एम एस्केपिंग दिस, मैप व्यू, डेटाबेस व्यू और स्पेशियल एनालिसिस व्यू. कुछ लोग जो डेवलप किए हैं जीआईएस को बोलते हैं कि जीआईएस एक मैप मेकिंग टूल है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है, उसको हम मैप व्यू बोलते हैं. डेटाबेस व्यू वाले बोलते हैं कि नहीं नहीं, जीआईएस जो है वो मैप व्यू मैप ही नहीं है बल्कि डेटाबेस मैनेजमेंट है. इसमें हम बहुत सारे लार्ज वॉल्यूम ऑफ डेटा, रिमोट सेंसिंग डेटा और अदर डेटा को मैनेज करते हैं, ठीक है. तो इसलिए ये डेटाबेस व्यू उभर के सामने आया, लेकिन बाद में आया एक स्पेशियल एनालिसिस व्यू. ये बोलता है केवल मैप ही बनाना और डेटाबेस मैनेज करना ही ज्योग्राफी जीआईएस का काम नहीं है, हमें उनको एनालिसिस करने के बाद कुछ स्पेशियल डिसीजन भी लेने होंगे. जब तक उसको हम स्पेशियल डिसीजन सपोर्ट के लिए यूज नहीं करेंगे, हमारा पर्पस अनफुलफिल्ड है. तो इसलिए एक ब्रॉडर व्यू सामने आया जो स्पेशियल एनालिसिस व्यू है, ठीक है, समझ में आ रहा है. यस सर, यस सर, यस सर. सो देयर आर थ्री व्यू, मैप व्यू, डेटाबेस व्यू एंड स्पेशियल एनालिसिस व्यू. देखिए तीन डिस्टिंक्ट फेजेज आए हैं जो जीआईएस के डेवलपमेंट में. फर्स्ट फेज था पायनियर फेज 1960-70s में, सेकेंड फेज था ब्रेक थ्रू लाइक मैच्योरिंग टेक्नोलॉजी फ्रॉम अर्ली 90s टू मिड 90s, और उसके बाद का जो फेज है एज ऑफ ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर, जो अभी स्टार्ट हुआ है 1990s के बाद. इसका एक समरी है, जैसे जो पहला फेज था 1960s टू 80s में, उस समय फॉर्मेटिव स्टेज था, छोटे बड़े बड़े मेन फ्रेम कंप्यूटर्स होते थे, सॉफ्टवेयर जो होता था प्रोप्राइटरी होता था, मैं नहीं यूज कर सकता था, जिसका वो सॉफ्टवेयर बनाया हुआ है जिस ऑर्गेनाइजेशन का, उसका मुझे परमिशन लेना होता था, उस ऑर्गेनाइजेशन में जाके जो सॉफ्टवेयर यूज करना होता था. प्रोप्राइटरी डेटा स्ट्रक्चर था, जो डेटा सेव होता है जैसे एक्सेल में सेव होता है, वैसे ही डेटा स्ट्रक्चर थे जिसके थ्रू हम जीआईएस में काम करते थे. रास्टर बेस मेनली था, वेक्टर बेस जीआईएस नहीं था. 1980s में मिड और मेजर यूजर्स जो थे इसके, वो गवर्नमेंट, यूनिवर्सिटी और मिलिट्री थे, पब्लिक डोमेन में अवेलेबल नहीं था कि कोई भी आदमी जीआईएस पे काम कर सके. इसका मेजर एप्लीकेशन जो था लैंड मैनेजमेंट में था, लैंड सर्वेइंग में था, सेंसस में था, बस मैपिंग में. ये गवर्नमेंट काम करती थी, पब्लिक या रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ज्यादा जीआईएस फैला हुआ नहीं था 1960s में 80s में, स्टार्ट हुआ था इसका डेवलपमेंट होना.
जो मैच्योरिंग टेक्नोलॉजी है 1980s टू 90s में, इसमें जो मेन फ्रेम कंप्यूटर थे, जो बड़े बड़े कंप्यूटर होते थे, उनका जगह मिनी कंप्यूटर ने ले लिया। जियो रिलेशनल डेटा स्ट्रक्चर आया, जैसे ही जियो रिलेशनल डेटा स्ट्रक्चर आया, हम वेक्टर जीआईएस पे काम करना शुरू कर दिए। पहले रास्टर पे केवल काम करते थे, अब वेक्टर जीआईएस पे काम करना शुरू कर दिए। जीपीएस टेक्नोलॉजी डेवलप हुआ, जिससे हम डेटा कैप्चर करने का हमारा वॉल्यूम बढ़ गया। अब केवल गवर्नमेंट और यूनिवर्सिटी नहीं इसको यूज करती थी, धीरे धीरे मिलिट्री, बिजनेस पीपल और वेरियस यूटिलिटीज के लिए भी यूज होने लगी। मार्केट एनालिसिस के लिए भी जीआईएस का यूज होने लगा, अपार्ट फ्रॉम लैंड एंड सेंसस एंड सर्वेइंग, और फैसिलिटी मैनेजमेंट के लिए। जो मेन डेवलपमेंट इसका जीआईएस का हुआ है, वो मिड 90s के बाद हुआ है, जिसमें हमारा छोटे छोटे वर्क स्टेशन लाइक पीसी कंप्यूटर ने जीआईएस का स्थान ले लिया। हम छोटे छोटे कंप्यूटर में भी जीआईएस सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर ले रहे हैं। नेटवर्क डेवलपमेंट हुआ, इंटरनेट का डेवलपमेंट हुआ, ओपन सिस्टम डिजाइन आ गया, मतलब आप कहीं भी बैठिए सिस्टम सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लीजिए, फ्री सॉफ्टवेयर है, किसी की परमिशन की जरूरत नहीं है, आप अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर लीजिए। ओपन सोर्स डेटा आ गया, आप डेटा लैंडसेट के रिपोजिटरी से या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो भुवन पोर्टल है उससे आप डेटा डाउनलोड कर लीजिए, रिमोट सेंसिंग का, सेंसस से फ्री में डेटा ले लीजिए, कोई जरूरत नहीं है आपको किसी से परमिशन लेने का। मल्टीमीडिया डेवलपमेंट हो गया, तो हमारा पिक्चर क्वालिटी इंप्रूव हुआ। डेटा इंटीग्रेशन का, आप जियो रिलेशनल डेटा स्ट्रक्चर डेवलप हुआ, डेटा इंटीग्रेशन हम करने लगे स्पेशियल डेटा के साथ नॉन स्पेशियल डेटा को, ठीक है ना। ऑब्जेक्ट रिलेशनल डेटा मॉडल डेवलप हो गया। अब जो मेजर यूजर थे वो केवल गवर्नमेंट और यूनिवर्सिटी नहीं, छोटे छोटे स्कूल्स, बिजनेस, मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन, जनरल पब्लिक यूज करने लगे, और सारे रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में जीआईएस यूज होने लगा। एप्लीकेशन डोमेन भी बढ़ गया, अब सब में सब जगह लैंड रिसोर्स मैनेजमेंट से लेके वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट, सर्वेइंग, मैपिंग, फैसिलिटी, मार्केट एनालिसिस, यूटिलिटी, ज्योग्राफिक डेटा ब्राउजिंग और एन नंबर ऑफ वर्क में जो भी आप सोच सकते हैं उसमें आपका जीआईएस का डेवलपमेंट शुरू हुआ, और जीआईएस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप शुरू होने लगे। गवर्नमेंट ने अब बनाना शुरू किया कि जीआई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कीजिए, जैसे हमारे यहाँ डीएसटी में एनआरडीएमएस के पास जीआई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने का प्रोजेक्ट वो डेवलप कर रहे हैं। मैपिंग शुरू हो गया, पूरे लैंड का गवर्नमेंट का मैपिंग शुरू हो गया, सारी चीजों को जी गवर्नेंस के तरफ हम मूव करने लगे। पहले क्या था, ई गवर्नेंस, अब क्या हो गया, जी गवर्नेंस। जी गवर्नेंस मींस हर एक चीज को जियो रेफरेंस कर दिया गया। तभी आप देखते हैं मनरेगा में जितने काम होते हैं उनको जियो कोडिंग किया जाता है, जियो टैगिंग किया जाता है। क्यों जियो टैगिंग होता है, ताकि आप बैठे बैठे यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफिसर्स ये देख लें कि जो मनरेगा में काम हुआ है वो कहाँ कहाँ हुआ है, कितना काम हुआ है, हर एक चीज का जियो टैगिंग हो रहा है। जिस तरह की भी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट है, आप भुवन के पोर्टल पे जाइए, वहां पे आपको बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिलेंगे कि किस तरह के नए डेवलपमेंट हम जीआईएस, ओपन सोर्स जीआईएस की तरफ बढ़ गए, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर की तरफ बढ़ गए, ओपन डेटा सोर्स की तरफ बढ़ गए। तो एक तरह से पूरा का पूरा रिवोल्यूशन हुआ, और इसमें मदद किया इंटरनेट का स्पीड, इंटरनेट टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट, कंप्यूटर साइंस में डेवलपमेंट, जो इसके अलाइड फील्ड है उसमें भी उसी तेजी से डेवलपमेंट हुआ, और उस डेवलपमेंट को जीआईएस ने मैच किया। ओके, सो दिस इज द इवोल्यूशन ऑफ द जीआईएस। 1960s में प्रोजेक्ट बेस्ड था, वर्क ग्रुप बेस्ड था, नाउ डिपार्टमेंट बेस्ड, इंटरप्राइज नेटवर्क, वेब बेस्ड, वायरलेस बेस्ड, एंड अब आप क्लाउड जीआईएस की तरफ बढ़ रहे हैं, क्लाउड कंप्यूटिंग की तरफ बढ़ रहे हैं। आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की भी जरूरत नहीं है, सारे प्रोग्राम सब कुछ कोडिंग दिए हुए हैं, और आप उसी पे जाइए, वहीं पे क्लाउड पे, और वहां पे आप उस प्रोग्राम में चेंज कीजिए और प्रोग्राम रन कीजिए, आपका आउटपुट वहां पे आ जाएगा, उसको डाउनलोड कर लीजिए। जैसे आप गूगल अर्थ इंजन का नाम सुने होंगे, कितने लोगों ने सुना है गूगल अर्थ इंजन? यस सर, मैंने सुना है। तो गूगल अर्थ इंजन पे आप जाएंगे तो वहां पे ऑलरेडी क्लाउड प्लेटफॉर्म है, उससे कहीं सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। आपको ओनली एक लॉग इन आईडी जनरेट करना है, और अंदर सारे एल्गोरिदम दिए हुए हैं, सारा स्टेप बाय स्टेप आपको सिखाया हुआ है कैसे कैसे चीजें करनी है, कहाँ आपको अपना चेंज करना है एरिया स्पेसिफिक, और वो एनालिसिस करेगा फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में, जिसके लिए आपको हो सकता है कि 3 से 4 महीना डेटा डाउनलोड करके और डेटा को करेक्ट करके आपको एनालिसिस में यूज का टाइम लगे। सो एक तरह से रिसेंटली इन लास्ट 10 to 15 years लॉट्स ऑफ डेवलपमेंट हैज टेकन प्लेस इन जीआईएस। We are now moving with the core data, big data, और ये जितने भी international development है वो सब cloud GIS, open GIS की तरफ development को promote कर रहा है। Okay?
एप्लीकेशन डोमेन. सो नाउ अर्लियर जो हमारा जीआईएस था वो सिस्टम था, सिस्टम पे ही ज्यादा बात हो रही थी, सिस्टम डेवलप किया जा रहा था. नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स द एप्लीकेशन. सिस्टम पार्ट को हम स्क्वीज कर रहे हैं क्योंकि हम बहुत सारा ऑटोमेटेड मोड में एनालिसिस कर रहे हैं, तो हमें सिस्टम पे बहुत ज्यादा टाइम देने की जरूरत नहीं है. अर्लियर जो प्रोजेक्ट होते थे उसमें 70-80% हमें केवल सिस्टम पे टाइम देना होता था और एप्लीकेशन आते आते हमें 10-15% टाइम बचता था प्रोजेक्ट का. नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स अराउंड 40-50% टाइम हम सिस्टम पे दे रहे हैं क्योंकि डेटा हमारे पास है, एनालिसिस ऑटोमेटिक हो रहा है. अब हमें केवल एप्लीकेशन डोमेन पे ध्यान देना है और जब ज्यादा एप्लीकेशन पे काम होगा देन इट विल हेल्प इन बेटर वे द डिसीजन सपोर्ट सिस्टम. ओके, आर यू गेटिंग माई स्लाइड? Yes, sir. Yes, sir. So we are now moving from a spatial analysis or a small decision support to system development, digitization and visualization, database management to mathematical modeling. Or nowadays we are moving towards the mathematical modeling of future forecasting using so GIS. सॉफ्टवेयर, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर एंड ओपन सोर्स प्लगइन्स, उसको हम यूज करके 2D, 3D, 4D, 5D मॉडलिंग के तरफ हम बढ़ रहे हैं और रियल वर्ल्ड सिचुएशन को मॉडल करने का, फ्यूचर फोरकास्टिंग को देखकर, क्लाइमेटिक फोरकास्ट को देख के हम मॉडल कर रहे हैं आगे हमारा कैसा वाटर अवेलेबिलिटी रहेगा रिवर बेसिन में और वाटर सेड में, या कैसा लैंड यूज रहेगा, कैसा क्लाइमेटिक पैरामीटर्स रहेंगे, ये सब चीजों पर हम काम कर रहे हैं. तो जस्ट केवल GIS इज नॉट ओनली द मेकिंग ऑफ द मैप सिंपल, बट नाउ इट इज मूविंग टुवर्ड्स द मॉडलिंग, ओपन सोर्स क्लाउड मॉडलिंग. सो सच ए वास्ट स्कोप इट हैज एंड वी हैव टू नो ऑल दिस थिंग्स. ओके, सो दिस इज द ओपन सोर्स GIS एंड वी आर मूविंग अराउंड द सेम द यान मैकहार्ग इज द लैंडस्केप आर्किटेक्ट इन 1960s. Who has tried to come out with the concept of overlapping discrete layers of location information for decision making. Around the same time, Roger Tomlinson, known as universally known as the father of the GIS, completed his doctoral thesis focused on the use of computing methods for overlay of geospatial information. Roger then worked to create the first computerized GIS, the Canada Geographic Information System, which was used primarily for surveying. And he is designing with nature. He is having this good publication, 1969. Okay, so these are some of the platform like GRASS, open source platform on which you can do the mapping. We have GeoTools, PostGIDA, GeoServer, and other tools here where it all are open source software and tools where you can do. QGIS is very popular nowadays. Even I teach QGIS to my master students. Okay, there are so many elements which I have already discussed. The people, data, software, and hardware are required for doing the GIS work. Okay, and why you study GIS? There are 5 basic questions which you can ask in GIS. What exists at a particular location? Where can a specific feature be found? Trends or what has changed over time? What a spatial pattern exists? And modeling of what if the situation will prevail like this, what will be the condition in future? So modeling is also a very important one. So कहाँ क्या चीज है, कहाँ क्या चीज मिल सकता है, over the time कैसे changes हो रहे हैं चीजों में, spatial pattern क्या है किसी चीज का, और कैसे हम phenomena को model कर सकते हैं for future. And there are local government which are using the decision, state government, businesses, enterprises are doing this thing, military and defense are using the GIS, scientific research implies GIS like geography, geology, botany, anthropology, epidemiology, and criminology. Here is the geo portal of Uttarakhand, which has revolutionized the whole GIS. And now, looking this one, the Telangana government and other governments are also coming out with this GIS. Okay, major area of application: local government, real estate marketing, public safety and defense, natural resource exploration, extraction, transportation, public health, and epidemiology. And geospatial industry. There are a number of huge of GIS, urban planning, management and policy, environmental sciences,
पॉलिटिकल साइंसेज, इंजीनियरिंग, बिजनेसेस, एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन, रियल एस्टेट एंड हेल्थ केयर. सो यू हैव एम्पल अपॉर्चुनिटी टू बी ए जीआईएस साइंटिस्ट और जीआईएस डेवलपर और यू कैन गो फॉर और यू कैन जीआईएस यूजर्स. ओके, so it manages, it analyze and it can communicate the decision. The best example is here, the Tiger travels 1003 kilometer over 150 days across 6 districts to search for its love. How we track these things? Because of the GPS mounted in the tiger's neck, and through this we monitor. This is the news by Press Trust of India of December 1st 2019. 1300 किलोमीटर ये टाइगर ट्रेवल किया है और इसको लोकेट किया गया है. लोकेशन पॉसिबल हो पाया बिकॉज ऑफ जीपीएस. इसमें जो जीपीएस हम टेलीकॉलर जिसको हम बोलते हैं, जो इस टाइगर को के नेक में था, जिसके द्वारा हम इसको फाइंड आउट कर पाए. सो यू कैन ट्रैक द मूवमेंट ऑफ एनिमल्स, यू कैन ट्रैक द मूवमेंट ऑफ बर्ड स्पीसीज, यू कैन ट्रैक द मूवमेंट ऑफ साइक्लोन एंड ऑल through different type of satellites and using the software in GIS. This is Mr. John So, jinhone sabse pehle cholera outbreak ko GIS ke through solve kiya tha aur in London ki kaise this was the first example in 1854. At that time there was no software, but they started this overlay analysis using the different type of layer of maps. So this was the pioneer work and known as the father of modern epidemiology. Thank you very much. If you have any question and queries, please ask me. I think yes, so sir, we have two questions from first question is from Vishnu. Can the technology of remote sensing and GIS also be misused for society, and how dangerous will it be? See, this because you have the open access of everything, so anyone can use this information for their own purpose. And so because it is in open domain, so any unwanted people can also use this technology if they have the know-how to locate something, to identify where the things is situated, and can plant some unwanted things. Okay, so this is the technology has always negative and positive sides. But because large number of people are basically looking the positive side of the technology, and they use it for research and development activities, definitely the positive sides are going to have more weightage than the negative sides. Yes, please, another one. I'm not getting the voice. Please be loud. Aditya, you better next. Hello, sir. Next question. Yes, sir. The next question is GIS analysis a good career, and what is the degree or diploma is required for this job? See, after doing basically after doing graduation, you can go for doing the masters in GIS. There are several universities, the Bharati Dasan University in Bharati Dasan, and there is another in Almora, Humayu University. Now it is Shobhan Singh Jena University. They have the MSc in Geoinformatics or GIS, so GI science. So I know these two, but there are others also. There are many. Those are offering the courses for graduate students to do the PG diploma or MSc or in remote sensing and GIS. So from there you can do this degree, or after doing the master you can go for PG diploma, postgraduate diploma in remote sensing and GIS in different division of IIRS, Indian Institute of Remote Sensing. You can apply there. It's a little bit costly because you have to fund your around the task rights in certificate of PG diploma, maybe that they have increased the fee. So
but you can find some other institution. I will suggest you that if you have to work, you work with a good university or institution where you will learn some process technology or the new technology which has been developed into this field. Or I will suggest to go for IIRS, Indian Institute of Remote Sensing, for doing this course. So the next question is from PR Arthur. How does GIS remote sensing method work in the subject like political science? Yes, there is a, I have already told you that political science people work on electoral electoral thing, election and all. So electoral, there are electoral GIS, okay? And there is a one example that in Uttarakhand, what they are doing, they have developed electoral GIS, and they map the whole polling booth, कहाँ कहाँ पे पोलिंग बूथ है, और वो पोलिंग बूथ जो मेन जो रोड है उससे कितना दूरी पे है, और क्या, चूंकि आप जानते हैं उत्तराखंड एक हिली स्टेट है, तो वहां पे वो जो पोलिंग बूथ है वो रोड से नीचे की तरफ है या रोड से ऊपर की तरफ है, कितना वहां ट्रैकिंग करके जाना पड़ता है, 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर 4 किलोमीटर, और सारे इंफॉर्मेशन उसमें फिटेड है, प्लस अलोंग विद दैट वहां पे इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल है कि नहीं, अगर वो पोलिंग बोर्ड किसी न किसी स्कूल में होगा तो उस स्कूल में वहां तक इलेक्ट्रिसिटी गया है कि नहीं गया है, अगर नहीं गया है तो हमें जो हमारा पोलिंग एजेंट है उसको हमें ले जाना होगा, पेट्रोमैक्स वगैरह लेके जाना होगा, और अगर हमारा डिस्टेंस ज्यादा है 4 से 5 किलोमीटर है तो जो हमारा पोलिंग बूथ तक मटेरियल सप्लाई है उसके लिए हमें पोर्टर्स को लेके जाने होंगे, जो लोग सामान को लेके जाते हैं. सो ऑल दिस डिसीजन यू कैन टेक इन फ्रैक्शन ऑफ मिनट डूइंग द क्वेरी इफ यू हैव द होल डेटा सेट्स ऑफ इलेक्ट्रल जीआईएस इन योर कंप्यूटर एंड इट इज तो सारा इंफॉर्मेशन है आपके पास, आप उसको, तो पॉलिटिकल साइंस पीपल कैन एनालाइज दिस एंड ऑल्सो दे कैन एनालाइज द इलेक्शन Which constituency, which one? आप इजिली देखते हैं मैप में आता है, जब इलेक्शन होता है तो आप देखते हैं ना कि कैसे मैपिंग होती है, कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट और कौन कौन सा कहाँ किस किस पार्टीज को गया है, तो आप 3-4-5 पीछे के इलेक्शन को एनालिसिस कर सकते हैं थ्रू द मैपिंग. सो मैपिंग कंपोनेंट एनी वन कैन यूज एंड मैपिंग थ्रू द कंप्यूटर एंड द सॉफ्टवेयर इज द GIS. Okay. Yes, sir. The next question is from Satyam Patel. Sir, how does remote sensing can be used for sustainable development of people and nation? Yeah, definitely very good question. And remote sensing has the capability to look the whole earth, you know. And by looking the whole earth or the big area or the earth surface, you can easily identify which is happening and what are the signs and signals we are getting. So if you are looking the whole area of the Himalaya, and look, trying to map the snow cover, because you know in the sustainability of the whole subcontinent of the India, a subcontinent, Indian subcontinent, depends on the sustainability of the whole glaciers in the mountain. Okay, so looking the glaciers, monitoring the glacier of the mountain, you can easily identify that what is going on. If the glaciers are decreasing in a very speedy manner, in from one decade to other decade, you can easily say that our people have some problems during the time when they require most the water. When there is no monsoon, they get the water from the river, and if there will be no glacier in the mountain, from where these river channels will be recharged or get the water. So the bigger pictures can be identified easily, and so many signs and signals. That forest fire, you can look at the forest fire in a from the satellite picture. You can look at the flood from the slide picture. So you can easily identify those big issues through the remote sensing pictures, and you can analyze the things, and you can communicate to the global community through publishing the article into the journal, or to communicate to the government officials that these are the things which are not the good thing for the coming time, and the sustainable development goal can be compromised, and there will be a problem being faced in the future, and the society can face these things. So the land, there are 3-4 things which are very important. That is the land, the water, energy,
and all these things have the linkages with the livelihood. So if the livelihood of the area is threatened, the sustainability is threatened. We are not going to achieve sustainability. Okay, so you have to see the healthy land use, land cover, you have to see the healthy water bodies, and you have to see the soil, healthy soil and all, vegetation, healthy vegetation, and then all these parameters, if you analyze using the remote sensing, you can get the idea the sustainability is going to be achieved or not. So the next question is from Anusha Mishra. Sir, you told that it is helpful in mapping the geographical distribution of health and social problem. Please elaborate a bit on this. I read a bit about it that it was used to understand and control malaria in Indonesia, but it wasn't that effective. Can we please throw some light on this? Yes, we have. There is a technique like analytical hierarchy process and some other overlay technique basically in GIS, through which you can identify the factors those are creating the malaria in any area, and preparing those factors like wetland area, and then you have the population also concentration like slum and all. So you can make a layer. In GIS, we generally make layer of population, layer of built up area, layer of slums, layer of waterlogged areas, because you know you have to identify the germination ground of these mosquitoes and all. So wetland area, and through this you have to go for overlay analysis, and doing the overlay analysis and giving the weightage to the factors those you have identified. Maybe it can be 10, 20 or 30 factors, and then you for each factors you have a layer, and then you have to give them the weightage, which factor is more important. Like in my understanding, the wetland is very much important, and if there is a water logging in nearby area, that is going to have the main germination ground where the mosquitoes live. So I will give the factor 70% weightage, and rest I will distribute the other factors, and then I will overlay. There is overlay analysis in the GIS, and you can do that overlay analysis, and then a map will come which will give you a picture that where the spots are there where we have to concentrate on effective management of the malaria. Okay, in this way you can identify go for mapping the malaria. Also in the pollution, we have seen these things in the GIS linking with the health, that when we have the summer high temperatures, land surface temperature in the summer time, we see that there is a linkages of some respiratory and skin diseases happening in the area, in the locality where there is a high land surface temperature. So the irritability or irritation in the skin, or some related with the respiratory diseases are increasing in those areas. So we are trying to link this phenomena. You can easily link with the data sets taking from the health department or any hospital, and linking with your own satellite and remote sensing data sets, doing the analysis. We have also published a paper on how this COVID has helped into reducing the CO2 level emission, NO2 emission, SO2 emission, and increasing the O2 emission in the Indian subcontinent. We have taken the data from CPCB, Central Water Pollution Commission, and also the data from the satellite picture. They also have the satellite picture, also give the data of CO2, NO2 and SO2. And then we have mapped this one, and we see that during the lockdown period of COVID-19, a disaster, health infrastructure or health condition, how it is going to affect the locality. So it can be possible. We have recently published this paper into Urban Climate, a very high impact factor journal. So you can do this study, but you have to little bit know how to process the data sets, okay, remote sensing data. So the next question is from Purva Patida. What's the major difference between remote sensing and GIS? So basically these are the two different set of things. So remote sensing is basically a data collection, okay, data capturing and all, but GIS is a processing tool. That data we take into the GIS. GIS is a software, and in that GIS we took the remote, we take the remote sensing data,
सो एक तरह से कहें तो रिमोट सेंसिंग से हमको इनपुट मिलता है जीआईएस के लिए, और वो इनपुट हम जीआईएस में डाल के और फिर जीआईएस में हम एनालिसिस करते हैं। तो इनपुट रिमोट सेंसिंग डेटा हुआ और जीआईएस हमारा वो टूल हुआ जिसमें हम एनालिसिस करते हैं, ठीक है, और रिजल्ट को आउटपुट देते हैं। ओके सर, लास्ट क्वेश्चन इट इज फ्रॉम मी। यस सर, अकॉर्डिंग टू यू व्हाट इज दैट वन थिंग व्हिच विल रेवोल्यूशनाइज दिस फील्ड, व्हाट इज दैट वन टेक्नोलॉजी व्हिच विल लीड दिस कोर्स फॉर नेक्स्ट 10 इयर्स? सी नाउअडेज एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू that the open source software, open source GIS software, open source GIS database, and cloud computing, these are the things, and also the 5G, which is going to come, the technological advancement, which is very much necessary for calculating the things or doing cloud GIS computing, will definitely revolutionize this GIS into the coming time. And it is going to come into your hand, even coming down from the laptop to your palm top, or to your other devices which you use in your hand easily, or if you have, even you have the mobile where you are using this GIS in the form of networking and all, locating and all these things. But this is going to revolutionize the whole GIS, the cloud computing and all. Okay. Okay, sir. Thank you, sir. Okay, thank you, sir. Now we'd like Suhail sir to present the vote of thanks. Okay. Sir, are you here? Yes, Aditya, I am here. Is my voice is audible? Yes, sir. Thank you, Aditya. First of all, it's an honor to have been asked to offer a vote of thanks on this occasion of Bhugyan lecture series in our department. This is very knowledgeable lecture, I guess. I got so much highlight here, and I enhance and enrich my knowledge also here. On behalf of my department, I, Suhail Khan, faculty of School of Social Sciences, along with the entire seminar management group, extend my heartly gratitude to speaker Professor Pankaj Kumar sir. Thank you, sir, for sharing your special knowledge with us today. Thank you very much, sir. And again, I want to mention and thank our honorable and respected Professor Rekha Acharya ma'am, head of the department, School of Social Sciences, who has been always supportive all the time in organizing such events and seminars. Thank you, ma'am. And again, I want to add a special mention to that Satyam Samrat Acharya sir for their valuable guidance. Thank you, Samrat sir. And it has been our pleasure to host all the members and audience of the meeting. I am thankful to all the participants for coming here and attending this lecture. I hope this lecture will be very fruitful to you, all of you. And once again, I want to add in your name, Aditya. This is good host, and all student coordinators for making this lecture smooth. I'm sure that our college will continue to get significant provision from the diverse group in the future. Thank you. Thank you very much, all. Thank you. Thank you, sir. Thank you for giving me this opportunity. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Suhail. Okay, welcome, sir. Welcome. Thank you for that.